A very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Good morning. At the very outset, I would like to thank Sri Viren Singh Ji and Dr. Preeti Dwivedi for giving me this opportunity to be with you all and interact with you. First question which has been asked before commencement of the session is, what are all these things written below my name? So I will start with that. FIE means Fellow of Institution of Engineers. I am a life fellow of the Institution of Engineers, India. FSPE is Fellow of Society of Power Engineers. Again, I am a life fellow of the Society of Power Engineers, and I have been Vice Chairman of the Society of Power Engineers, Vadodara Chapter. MISNT, I am a member of Indian Society for Non-Destructive Testing. I have also been the chairman of Vadodara chapter of ISNT, and during my tenure as the chairman, this chapter had won the best chapter award in India out of 16 chapters. MIIW is member of the Indian Institute for Welding. MIIM is a member of Indian Institute of Metals. All these are national level associations, and I strongly advise the faculty to join the relevant education, national education, international education, like for electrical engineers, IEEE. You have to be a part of it. Join. Advice to students, try to form some student chapters of some national associations, like Computer Society of India. So they allow you to form a student chapter. And as students, you can run them, you can manage them, and there will be a lot of win-win opportunities in these things. Firstly, interaction at global level. You can interact with people, professionals all across the world through these forums. So, and for faculty, I think it's very, very useful because it helps your research, your writing papers, and your attending seminars, conferences, it always helps you in this. So I have been there for last so many years, and I have been immensely benefited by these fellowships, memberships, and all. Okay? Now the topic of today's session is changing role of managers with rapid changes in technology. Dear friends, we are privileged to be living in an era of change. The only constant, universal constant, which is there today is change. Whatever was there yesterday is not there today. Take off technology. In case of technology, the obsolescence is very fast. So, rapidly changing eras of technology upgradation. Your mobile, which you have bought this year, in 2023, you may not like it. Doesn't have certain features. It has become obsolete, right? Electronics, the obsolescence is very fast. The car that you bought 5 years ago, you don't want to drive that car today. So that is why I said we are privileged to be living in an era of change. Renaissance, what is Renaissance? In 13th and 14th century, the term Renaissance was coined in Europe. A
And what it meant? Rejuvenation, rebuilding in terms of modern art and culture. So from 13th century, 14th century until 17th century, the period of Renaissance continued. Now Renaissance was related to art and culture. What is the other word? Industrial Revolution. Managers have to work in industry. Now tell me, who is the most proficient engineer on this planet? Students. Who is the most proficient manager on this planet Earth? You know the answer, very close to you. Look at yourself. Pardon? Yeah, yeah, tell me. Come on. A little loud. Manager, but who is the most proficient manager, most successful manager, whom you will give 10 marks out of 10? Me, sir. Your mother. Think of it. Did you not know the answer? Is your mother not the most proficient manager? Your mother manages the household. Do you ever come across a situation when your milk does not have sugar? She is the one-man army. She doesn't have any assistants. But she manages all management functions like inventory management, financial management, then purchase management. Everything she manages single-handedly, and she does it exceptionally well. I salute the housewife. I salute the housewife for being the most proficient manager of the planet Earth. And she has not done MBA like you people are doing. She doesn't hold a degree, MBA degree. So now industrial, here we will keep the focus on industry. So industrial revolution. It all started in 18th century. What is this word industry 4.0? Does anyone of you know? Maybe faculty members should know this. What does it mean? What is industry 4.0 and why 4.0? Why? Industry, you all know. There are many industries nearby in Satna, in Rewa, nearby places, Bhopal, lot of Jabalpur. Industries are there. They may be manufacturing industry, they may be in service sector also. But what is 4.0? Why have we have given this number 4.0? Anybody has any idea? This is something which I was expecting that at least some of the faculty will know. Yeah, version is 4.0. What does it mean? Yeah, you are close to the answer. So we will proceed it further. Industry 4.0 means fourth industrial revolution. Fourth version of the industrial revolution. It started with industry 1.0, industry 2.0, industry 3.0, and right now we are passing through the phase of industry 4.0. So I will just say hello to it. And those of you who are interested may build further on this foundation that I am going to lay for you. Right? The evolution of the industrial ages, it spans from industry 1.0 to industry 4.0. Slide may not be very clear. First, before the industrial revolution, before first industrial revolution, all manufacturing operations used to be done manually.
by hand, Stone Age, Iron Age. Human beings used to do things, manufacture things manually. 6 hathodi se hamare mandir bane hain. You see our magnificent temples, cranes nahi thi, kuch bhi nahi tha. Wo kaise wo utne bade bade single granite mein marble mein cut karke banaye gaye. But they were all done by hand, manually. Then came the Industry 1.0, which means first industrial revolution, which you can see here. What came here? Mechanization, water power, steam power, and loom, hand loom, wo weaving wagera karte hai na, loom. It all came around in 18th century, around 1789. It started Industry 1.0. Then came this first revolution. First industrial revolution was followed by second industrial revolution, where came the concept of mass production, assembly line, and electricity came. Electricity was available. Before that, in first industrial revolution, electricity was not there. In today's world, can you imagine the world without electricity? If electricity is not there, we can't conduct this session. This auditorium will become dark. My projection system will not be working. You can't see the slides. So in the second industrial revolution came the electricity. Then third industrial revolution came computers and automation. You know the power of computers and automation. Your manufacturing assembly lines became automated. Robots, I had visited one plant in Europe, and I did not come across a single human being in the plant. Everything, assembly lines, everything, it was an automobile manufacturing plant. And everything was being handled by robots, no human beings. Then there was a power plant. In the power plant, there is no human being. And it is being remotely controlled by a control center 35 kilometers away from the plant. There are many such things, plants available today, because everything is being controlled in this American company in power plant, General Electric, controls their equipment supplied to India and directed in India and running in India from USA through satellites and other things. So this is the power of this third industrial revolution, and we have come beyond that. As I mentioned, Industry 4.0, right now it is fourth industrial revolution which is going on. What is there? Cyber physical systems, Internet of Things, IoT, artificial intelligence, blockchain technology, all those things are there too. You know about them. So that is why I said the world is fast, is changing faster than ever before. So here again, same thing I have mentioned. First industrial revolution, 18th century, steam engine based mechanization revolution. The second industrial revolution, early 19th to 20th century, electricity based mass production revolution. The third industrial revolution, later half of the 20th century, I mean 1950 onwards, computers, internet-based knowledge and information, and the fourth industrial revolution, which has started in early 21st century, 2000 plus. What is there? Big data. Our Honorable Prime Minister had once said, in today's world, data is the new oil.
data is more, if you don't have data in your mobile, you will be you will be in very bad shape, helpless, can't do anything. So data is the new oil. Big data, artificial intelligence, Internet of Things based, hyper-connectivity revolution. Today you are connected at a global level, not only at a regional level or local level, at global level. So same thing I have said, Industry 1, 1784, Industry 2.0, 1870, Industry 3.0, 1969, and today it started in the 20th century. So all those things are written here again. The modern industry has seen great advances since its earliest iteration at the beginning of the Industrial Revolution in the 18th century. For centuries, most of the goods, including weapons, tools, food, clothing, and housing, were manufactured by hand or by using work animals before starting of the first Industrial Revolution. If everything was manufactured manually by hand. This changed in the end of the 18th century with the introduction of manufacturing processes. The progress from Industry 1 was then rapid uphill climb leading up to the ongoing industrial era, Industry 4.0. Let us have a look at the overview of this evolution. I will just say hello to each of the revolutions. I have put all those things in this presentation for you boys and girls. You have your entire professional life ahead of you. Right now you are in the campus. And this program that Dr. Preeti Dwivedi has organized, I call it an outduction program. What is the outduction program? When you join a corporate house, the corporate house will conduct induction program for you. You are in. And the college, you are spending so many years at the campus. When you are going on the threshold of going out of the campus organizes outduction program for you, boys and girls. And I am privileged to be interacting with you as a part of this outduction program which your institution has organized. That is the beauty of it. So I am drawing your attention to these things. Now you have to build further superstructure on the foundation. Okay? If there is any question, if you want to ask anything, please ask me. I will stop. That is just this PowerPoint presentation is a very, very small tip. It is not the whole thing. So please stop me if there is any question. If you want to ask anything, I will be happy to answer. ठीक है. अभी तक जो अंग्रेजी बोली कोई बहुत हाई फाई अंग्रेजी नहीं बोली, ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज की अंग्रेजी नहीं बोली, इंग्लिश बोली करीब करीब. अभी मैं हिंदी में बोलूंगा अगर आपको लैंग्वेज में ब्लैंक, बट अंडरस्टैंड यू हैव टू ओवरकम दिस बैरियर. ये बैरियर आपको अपनी लाइफ में क्रॉस करना पड़ेगा. मेरी मातृभाषा हिंदी है, मुझे इस पे गर्व है और मुझे गौरव का अनुभव होता है अपनी मातृभाषा में बात करके. मुझे हिंदी में बहुत से पुरस्कार भी मिले हैं. लेकिन जब आप दुनिया में, विश्व में जब आपको कोऑर्डिनेट करना है, अब मैं जब जापान गया तो मुझे जापानीज तो नहीं आती, कैसे करें? अब हिंदी में तो नहीं चलेगा काम, तो वहाँ अंग्रेजी में किसी तरह से मैनेज हुआ. उनकी भी अंग्रेजी बहुत ख़राब थी, उनकी अंग्रेजी मेरी अंग्रेजी से खराब थी जापानीज की. मैं चाइना गया, चाइना में तो डिजास्टर है, अंग्रेजी भी किसी को नहीं आती. साइन लैंग्वेज से काम चलता था, साइन लैंग्वेज से कुछ मांगते थे कि खाने को ये लाओ, ये आइटम मुझे सर्व करो, कितने पैसे हुए,
पता ही नहीं कितना क्या जवाब है, तो जितने पैसे दिए जो लौटाया वापस ले लिए। ये दुनिया है। अच्छा, अभी आपका एक दुनिया, वर्ल्ड हैज बिकम ए ग्लोबल विलेज। अब आप अपने को इंसुलेट करके, अलग करके नहीं रह सकते हो। आप में से पता नहीं कितने बच्चे अभी पास होकर के बाहर चले जाएंगे, हायर स्टडीज के लिए जाएं, या और कोई जॉब के लिए जाएं, या घूमने कहाँ के लिए जाएं। तो आपको इंग्लिश की अच्छी नॉलेज आनी चाहिए। एंड विश्वास करिए, बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं। खुद प्रैक्टिस करिए, जितना बोल सकिए बोलिए, गलत बोलिए, गलत बोलिए, लेकिन बोलिए, ठीक है। और पढ़िए, शार्पन द अपने होनिंग करिए, शार्पन करिए, ठीक है। अभी कोशिश करूँगा कि हिंदी में भी बोलूँ। तो ये जो अब हमारा चार रेवोल्यूशन है, इन पर एक हल्की सी लुक एक बार देख करके आगे बढ़ जाएंगे। आई थिंक इसको पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। 1784 में शुरू हुआ, प्रोडक्शन एफिशिएंसी बढ़ गई, स्मॉल बिजनेसेस जो है शुरू हो गए। पहले इंडिविजुअल लोग काम करते थे। इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आने के बाद एक छोटी छोटी इंडस्ट्री शुरू हुई, इसीलिए इसको इंडस्ट्री वन कहते हैं। 8-10 लोगों ने मिलकर कुछ काम शुरू किया, कोई छोटी सी फैक्ट्री बना ली, कुछ मशीनें लगा ली, वीविंग लूम्स लगा दिए, उस पर विभिन्न लोग उस पर कपड़े बुने जा रहे हैं, टेक्सटाइल। आपका जो यूके में आई थिंक शेफील्ड इज द एरिया जिसको हम लोग कहते हैं टेक्सटाइल हब, और कानपुर हमारा शेफील्ड ऑफ इंडिया कहलाता था। तो इस तरह से इंडस्ट्री की शुरुआत हुई, इंडस्ट्री वन की शुरुआत हुई। ये क्या है, पिक्चर बहुत साफ नहीं है, लेकिन क्या है बताइए। सब आप लोगों ने देखा है। अब मैं कोई नई चीज लेके नहीं आया हूं, मैं कोई नई चीज नहीं लेके आया हूं। दिस इज जेम्स वॉट वॉचिंग द रैटलिंग केटल, टी केटल। जेम्स वॉट जब बच्चा था तो एक बार वो चाय बन रही थी, चाय पानी उबल रहा था चाय बनने के लिए, और केतली में जो पानी उबल रहा था वो रैटलिंग की नॉइज आ रही थी, आवाज आ रही थी उसका, वो उठता था, लिड उठता था फिर नीचे गिरता था, आवाज होती थी। जेम्स वॉट ने उसको ऑब्जर्व किया, वो एक बच्चा, ही वाज यंग मैन, कुड हैव बीन ए बॉय। तो जेम्स वॉट ये देख रहा है, और ये पानी उबल रहा है चाय की केतली में, और ये स्टीम बाहर निकल रही है। इस ऑब्जर्वेशन से हमको स्टीम इंजन मिला। आप लोग प्रिविलेज्ड हो, आपने कभी स्टीम इंजन ड्रिवन ट्रेन में यात्रा नहीं की है। मैंने मेजॉरिटी की यात्रा जो रेल से की है वो स्टीम इंजन ड्रिवन ट्रेन से की है, जो खिड़की के पास बैठने के लिए मारपीट होती थी, फिर खिड़की के पास बैठ जाते थे तो आंखों में कोयले के टुकड़े चले जाते थे, आंखें लाल हो जाती थी, धोना पड़ता था, उसका अलग ही आनंद। तो एक ऑब्जर्वेशन ने स्टीम इंजन दिया, और स्टीम पावर हमको इंडस्ट्री में शुरू हुई। इन मशीन्स पावर्ड बाय स्टीम, ये इंडस्ट्री वन की शुरुआत है। ये जेम्स वॉट के ऑब्जर्वेशन से ये इंजन मिला, स्टीम इंजन। जेम्स वॉट पेटेंटेड द डिवाइस इन 1769। In 1776, Watt and his business partner Matthew Boulton installed two steam engines with separate condensers. The modified steam engines not only reduced waste but also cut fuel costs. Industry 2 जब शुरू हुई इसके बाद, तो इसके लिए क्या हुआ, electrical machines आ गई। अभी तक इंडस्ट्री वन में इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, इंडस्ट्री टू में इलेक्ट्रिसिटी आ गई। और इलेक्ट्रिसिटी आने के बाद ये पूरा एरिया एरा जो है ये शुरू हो गया। इंडस्ट्री थ्री में क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक्स।
I remember जो पहले when I had joined the engineering college, जब मैंने admission लिया था engineering college में, there were only three branches: civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering. फिर electronics आई, जब मैं third year में था तो electronics engineering शुरू हुआ, उसके बाद chemical engineering आई, अभी तो आज देखिए बहुत सी information technology आई बाद में, अभी तो बहुत सी branches. तो ये जो इसमें जो कंप्यूटर्स आए, रेलवे की बुकिंग पहले आपको काउंटर पे जाना पड़ता था, फॉर्म एक फॉर्म भर के लाइन में लगना पड़ता था, फिर आपकी लाइन में लग के आपका नंबर जब आया करीब एक घंटे बाद, तो क्लर्क वो उधर से देखता था आपके फॉर्म को, वो कहता था नो रिजर्वेशन अवेलेबल, रिजेक्ट करके वापस कर देता था, वापस आ गया खाली हाथ. अभी आप अपनी मोबाइल पे रिजर्वेशन करते हैं. जब कंप्यूटराइजेशन रेलवे में शुरू हुआ तो बहुत विरोध हुआ, कर्मचारियों ने बहुत विरोध किया, इसका नहीं होना चाहिए, नौकरी चली जाएगी, हमारे जॉब्स चले जाएंगे, एम्प्लॉयमेंट खत्म हो जाएगा. लेकिन आज देखिए सबके लिए सुविधा है, क्योंकि जितना आपको जितना बिजनेस का लोड है उतना मैन पावर आप ला ही नहीं सकते कभी. आज जितने रिजर्वेशन होते हैं अगर सब काउंटर पे कराने पड़े तो उतनी मैन पावर तो रेलवे कभी ला ही नहीं पाएगी, केओस हो जाएगा, पैनिक हो जाएगा. तो ये कंप्यूटर्स के आने का 3.0 है, ये कंप्यूटर्स के आने का एरिया है. 4.0 जो चीज़ें हैं जो अभी पिछले 10-15 सालों से आई हैं, जो आपने देखा है, आपकी जनरेशन ने जो ये एक्सपीरियंस किया है, मैं स्टूडेंट्स को एड्रेस कर रहा हूँ, ये फोर्थ जनरेशन आपने एक्सपीरियंस किया है शुरू से. इंडस्ट्री 1, मैकेनाइजेशन, स्टीम पावर, वीविंग, लूम. इंडस्ट्री 2, मास प्रोडक्शन, असेंबली लाइन, इलेक्ट्रिकल एनर्जी. इंडस्ट्री 3, ऑटोमेशन, कंप्यूटर्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स. इंडस्ट्री 4, साइबर फिजिकल सिस्टम्स, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, नेटवर्क्स एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. अभी रोबोट्स काम कर रहे हैं, बीमारी की डायग्नोसिस. अभी मैंने पढ़ा था किसी पेपर में, द डायग्नोसिस डन बाय रोबोट्स इज मच मोर एक्यूरेट देन डायग्नोसिस डन बाय ह्यूमन बीइंग्स. जो डॉक्टर जो डायग्नोसिस करते हैं उनसे बहुत ज़्यादा एक्यूरेट डायग्नोसिस रोबो करते हैं. जमाना इतना बदल गया. Lord Tennyson in his Morte d'Arthur has said, and I quote Lord Tennyson, nothing but change is certain. The old order changeth, yielding place to new, and God fulfills himself in many ways. Welcome, please come fast. Something very important I am going to introduce. Come fast. देर से क्यों आए? नहीं पता था इस प्रोग्राम के बारे में. So friends, again as I say, the world is changing faster than ever before. मेरी दुनिया कौन सी है? 20वीं शताब्दी की. I was born in the 20th century. You all are born in 21st century. आपकी दुनिया मेरी दुनिया से बहुत अलग है. The world is changing faster than ever before. Now I will give you some data, some examples. आप बताइए वो सही है या नहीं. क्या चीजें हो रही हैं? टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स. अपने आसपास की चीजें देखिए. मैं जब आपकी एज का था तो
तो टेलीफोन कैसा था? लैंडलाइन। एक जगह पे बंधा हुआ रहता था, मुझे वहां जाके वहीं से टेलीफोन करना पड़ेगा। बाहर कहीं करनी हो, मध्य प्रदेश से बाहर अगर कॉल करनी हो तो क्या ट्रंक कॉल बुक करनी पड़ती थी। हम लोग जब मैं यंग था, इंजीनियर था, हेड पोस्ट ऑफिस पे जाके ट्रंक कॉल बुक करते थे, 6 घंटे 7 घंटे बैठ के निराश होके वापस लौट के आते थे, कॉल नहीं लगी। आज योर कजिन हैज कट हिज नेल हिज फिंगर एंड विद इन seconds you get the news, now your cousin is in US, he has cut his finger by clipping his nail, and within seconds you get the news, you will see the picture. Kitna farak hai technology mein, technology ka change kitna bada farak. Ye sare change aapke liye naye challenge laate hain. Your life is much more challenging. पहले जब हमारी लाइफ में इतने चैलेंजेस नहीं थे, हमारी लाइफ बहुत शांतिपूर्ण थी। सो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स, फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट्स, इन्फ्लेशन जिस तरह से बढ़ रहा है, महंगाई बढ़ रही है, आपका जो गैस है, पेट्रोल डीजल, सैकड़े के ऊपर निकल गया, 100 के ऊपर निकल गया। सो फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट्स, माई इनकम इज लिमिटेड, इनकम तो बहुत ज्यादा नहीं बढ़ सकती, बढ़ भी नहीं सकती। एक्सपेंडिंग मार्केट्स, आप किसी मॉल में चले जाइए, सारी दुनिया के प्रोडक्ट्स अवेलेबल है। पहले कोई आइटम खरीदना हो तो आपको जबलपुर जाना पड़ता था, या सतना में नहीं मिलेगा, या भोपाल जाना पड़ेगा, वहां मिलेगा। अभी आपके लोकल उसमें चले जाइए, बिग बाजार में चले जाइए, या किसी और मॉल में चले जाइए, स्पेंसर्स में चले जाइए, सब कुछ दुनिया की चीजें मिलेंगी। रीस्ट्रक्चरिंग एंड मर्जर्स, न्यू फिलोसफीज एंड गवर्नमेंट लेजिस्लेशन, ये चीजें बदली हैं, ये सारी चीजें बदली हैं। शॉर्ट बूम टू बस साइकिल्स, जैसा मैंने बोला, आज मोबाइल जो आपने खरीदा है वो 2023 में आपको पसंद नहीं आएगा, क्योंकि आपके बगल वाले मित्र ने उससे अच्छा वर्शन ले रखा है, तो अब आपको वही चाहिए। शॉर्ट बूम टू बस साइकिल, नॉलेज मैनेजमेंट एंड इंटेलेक्चुअल कैपिटल, अभी आज के लिए आपको नॉलेज मैनेजमेंट चाहिए। नॉलेज इज पावर, नॉलेज के बिना सर्वाइव नहीं करेंगे। आज की जो दुनिया है, जो कॉरपोरेट वर्ल्ड है, उसका मंत्र क्या है? सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, ओनली फिटेस्ट विल सर्वाइव। जो फिटेस्ट नहीं है उसका सर्वाइवल डाउटफुल है। सो नॉलेज मैनेजमेंट एंड इंटेलेक्चुअल कैपिटल, एज ऑफ प्रोफेशनलिज्म, आप जिस भी फील्ड में पढ़ाई कर रहे हैं, जिस भी फील्ड में स्पेशलाइज कर रहे हैं, यू हैव टू बी द बेस्ट इन दैट फील्ड। यू कैनॉट बी जैक ऑफ ऑल एंड मास्टर ऑफ नन, यू हैव टू बी मास्टर ऑफ सम एरिया, यू हैव टू बी ए थॉरो प्रोफेशनल। पांच करोड़ लोगों को इकट्ठा करने के लिए, 5 करोड़ लोगों को इकट्ठा करने के लिए रेडियो को कितना टाइम लगा? रेडियो पता है आपको? अभी सुनता कोई नहीं, लेकिन घर में शायद रखा होगा कहीं एक रेडियो, आपके ग्रैंडफादर से पूछिए, वो रेडियो में कान लगाए रहते थे, क्रिकेट मैच रेडियो पे कमेंट्री सुनते थे, बिना का गीत माला सुनते थे, गाने सुनते थे, नाटक सुनते थे, डिबेट सुनते थे। रेडियो को 38 साल लगे, 38 ईयर्स, 38 साल में 5 करोड़ लोग रेडियो पे कनेक्ट हुए, 38 ईयर्स, आपकी एज से ज्यादा।
रेडियो में टाइम लगा, टेलीविजन में कितना टाइम लगा? ओनली 13 ईयर्स। टाइम कितना कम हो गया। टेलीविजन हमारे यहाँ कलर टीवी आया है इंडिया में 1982 में, उसके पहले ब्लैक एंड वाइट टीवी होता था, और वो भी ब्लैक एंड वाइट टीवी ऐसा होता था कि एक मोहल्ले में एक टीवी होता था, तो जब चित्रहार आता था तो सारे मोहल्ले के लोग खड़े होते थे, बोले भाई दरवाजा खोल दो बाहर से देख लेंगे। ये टाइम था। टीवी को 5 करोड़ लोगों को इकट्ठा करने में 13 साल लगे, नेट को, इंटरनेट को 4 साल। 1994 से 99 के बीच 107 मिलियन 10 करोड़ 11 करोड़ लोग कनेक्ट हुए नेट से 4 साल में। फेसबुक 2 साल में 5 करोड़ लोग कनेक्ट हो गए। आप सब फेसबुक पे होंगे, आपका अपना पेज होगा, आपके अपने फ्रेंड्स होंगे, वो ग्लोबल होंगे, सारी दुनिया में होंगे, सिर्फ सतना के नहीं होंगे। 2 साल सोचिए, 38 साल, 2 साल। सच इज द चेंज ऑफ पेस ऑफ टेक्नोलॉजी। किस पेस पे टेक्नोलॉजी चेंज होती है? और अभी व्हाट्सएप की फिगर मेरे पास नहीं है, लेकिन मेरे पास एक न्यूज़ क्लिपिंग है। अभी ये 17 मई की क्लिपिंग है, मैंने आपके लिए डाली है। इन ए फर्स्ट हाई कोर्ट हियर्स केस थ्रू व्हाट्सएप। हाई कोर्ट की हियरिंग व्हाट्सएप पे हो रही है। जो वादी है, जो प्रतिवादी है, ये कोई कोर्ट में मौजूद नहीं है, शायद जज भी कोर्ट में नहीं मौजूद होगा, लेकिन व्हाट्सएप पे हियरिंग हो रही है, व्हाट्सएप पे जजमेंट आ रहा है। ये है टेक्नोलॉजी का पावर आपकी दुनिया में। मेरी दुनिया में इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती कि ऐसा भी हो सकता है, लेकिन ऐसा हो गया। ये भी 17 मई का है, अभी आज 6 जून है, अभी 17 मई की कटिंग मैंने आपके लिए डाली है टाइम्स ऑफ इंडिया की। Meeting the challenge of change is one of the major tasks of a professional manager. Dr. Dwivedi ने जो टॉपिक दिया था मुझे, याद रखिए, आप कल को जब आप इस कैंपस से डिग्री लेकर के निकल जाएंगे और आप कॉरपोरेट वर्ल्ड ज्वाइन करेंगे, सबसे बड़ा चैलेंज आपके सामने क्या होगा? Meeting the challenge of change. How to manage change? क्योंकि आपका रोल चेंज के हिसाब से बदलता रहेगा। अब जो रेडियो के टाइम का वो सिनेरियो था, वो आज के टाइम पे फेसबुक पे नहीं है, बिल्कुल चेंज हो गया है। यूट्यूब पे नहीं है, यूट्यूब पे बिल्कुल चेंज हो गया है। ये शब्द जो चेंज है, जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, व्हाट इज दिस वर्ड, आप जब डिक्शनरी में देखेंगे, थिसेरस में देखेंगे, तो आपको दिखाई पड़ेगा चेंज इज वर्ब ट्रांजिटिव। इसका मतलब है द एक्ट और एन इंस्टेंस ऑफ मेकिंग और बिकमिंग डिफरेंट, अराइव एट ए फ्रेश प्लेस, बिकम न्यू। चेंज का मतलब बदलना, नया होना। जैसे आप कपड़े बदलते हैं, यू चेंज योर ड्रेस, यू चेंज योर हेयर स्टाइल, यू चेंज योर फेशियल लुक, ये सारा चेंज है। लाइफ में चेंज हर जगह है। चेंज का और हमारी जिंदगी का चोली दामन का साथ है, कहीं भी चेंज से आप बच नहीं सकते। व्हाट इज मैनेजर? अभी आप सब मैनेजर बनने के MBA कर रहे हैं ना आप लोग? Yes, sir. MBA की डिग्री लेने के बाद क्या होगा? यू ऑल विल बिकम ए बिजनेस मैनेजर, और जल्दी जल्दी से जल्दी आपको जॉब भी मिल जाएगी, डेजिग्नेशन भी मिल जाएगा मैनेजर का। मैनेजर का क्या मतलब है? ए पर्सन, इट इज ए नाउन, ए पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर कंट्रोलिंग और एडमिनिस्ट्रिंग एन ऑर्गेनाइजेशन और ग्रुप ऑफ स्टाफ, द मैनेजर ऑफ ए बैंक।
a person regarded in terms of their skill in managing resources, especially those of a household. जो मैंने मदर के बारे में कहा, हाउसवाइफ के बारे में कहा, she was a good manager and could make a meal out of nothing. आपके घर में राशन खत्म है, गेस्ट आ गए, still your mother is able to produce something. That is the art of management. इसीलिए मैंने कहा most proficient manager on this planet. Some of you after graduating, आप decide करिए आप में से कौन है ये. I don't know the name, but you could put the name to it. The boys should not feel bad. I have not neglected them. Girls first, but boys also are there. When you become a manager, you, when you look at the mirror, this picture stares at you as a manager. Managers are perhaps the most underrated piece in the organizational puzzle. अभी मैं आपको भयावह स्थिति के बारे में बता रहा हूं जो कॉरपोरेट वर्ल्ड में आपका स्वागत करेगी. आपको मैनेजर का डेजिग्नेशन मिल गया, टेबल मिल गई, जगह सीट मिल गई, ऑफिस मिल गया, स्टाफ मिल गया, आपके पास क्या होगा? मिनिमल रिसोर्सेस, कम से कम स्टाफ होगा आपके पास, वेरी फ्रूगल बजट. डॉक्टर प्रीति द्विवेदी विल अंडरस्टैंड दिस. बजट ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, कोई नई चीज हमें लेना है, कोई नया इक्विपमेंट का लेना है, पैसा नहीं है, किसी नए विजिटिंग फैकल्टी को इनवाइट करना है, पैसा नहीं है. है कि नहीं? ये जीवन की सच्चाई है, भयावह है लेकिन सत्य है. और टाइम लिमिट, मेरा एक बॉस थे BHEL में, वो जब भी कोई नया टास्क देते थे तो हम लोग पूछते थे सर ये काम कब तक खत्म करना है, बोले दिस वॉज नीडेड यस्टरडे. ये जो कल बीत गया, ये जो कल बीत गया, जो अभी भूतकाल हो गया, उसमें जरूरत थी इसकी. हम तो लेट हैं, अभी तो हम लेट चल रहे हैं, बाहर हैं, हम आउट हैं. उन्होंने हमेशा यही कहा, उन्होंने कभी नहीं कहा कि ये अगले दो दिन में चाहिए, अगले एक हफ्ते में चाहिए, अगले दस दिन में चाहिए. उन्होंने हमेशा यही कहा कि दिस वॉज नीडेड यस्टरडे. ये आपके सामने चैलेंज है. टाइम, सफिशियंट टाइम आपके पास नहीं दिएगा, मैनेजमेंट नहीं देगा आपको. आपको रिसोर्सेज मैनेजमेंट मिनिमम देगा, आपको बजट बहुत कम मिलेगा, नाम मात्र का, लेश मात्र का मिलेगा बजट. और आपसे क्या आशा की जाएगी? कि आपका जो रिजल्ट है, जो प्रोडक्ट है, वो वर्ल्ड क्लास हो. सोचिए कैसा पैराडॉक्स है, कैसा विरोधाभास है कि आपसे आशा की जाएगी कि आप अमेरिकन्स, यूरोपियंस, चाइनीज, जापानीज के टक्कर की चीज बना के आप रिजल्ट दें. बजट है नहीं, कोई टीम नहीं है, टाइम नहीं है, कैसे करेंगे? ये चैलेंजेस आपके, और जो आपको इनका, इन इस सच्चाई का सामना आपको बहुत जल्दी करना पड़ेगा नियर फ्यूचर. डोंट गेट डिसहार्टेंड. ये सबके साथ होता है, सिर्फ आप अकेले के साथ नहीं होगा, मेरे साथ भी होगा, बट हमें इसको ओवरकम करना है. आज के सेशन में मैं आपको टिप्स दूंगा कैसे ओवरकम करें, कैसे इनको ओवरकम. A manager should be able to deal with ambiguity, complexity and diversity. जो जॉब दिया जाता है उसमें भी क्लैरिटी नहीं है, आपको ही पता करना है उसके डिटेल्स, आपको इनपुट्स भी प्रॉपर नहीं दिए जाते. He must, he or she must possess characteristics such as flexibility, adaptability and responsiveness to change.
चेंज, जैसे मैंने कहा कि हमारे जीवन में जीवन का एक हिस्सा है, तो चेंज का सामना मुझे करना ही पड़ेगा, उसको मैं उससे मैं बच नहीं सकता। मैक्स वेल्स का कोटेशन है, द एसेंशियल टास्क ऑफ मॉडर्न मैनेजमेंट इज टू डील विद चेंज, मैनेजमेंट इज द एजेंसी थ्रू विच मोस्ट चेंजेस एंटर आवर सोसाइटी एंड इट इज द एजेंसी दैट देन मस्ट कोप विद द एनवायरनमेंट इट हैज सेट इन टर्बुलेंट मोशन, अनकोट। एल्विन टॉफलर ने कहा है, जो एक सच्चाई है जीवन की, चेंज इज अवलांशिंग डाउन अपॉन आवर हेड्स, जैसे सुनामी आती है, ग्लेशियर बर्स्ट होता है, उस तरह से चेंज हमारे ऊपर आ रहा है। एंड मोस्ट पीपल आर अटरली अनप्रिपेयर्ड टू कोप ऑफ इट, और हम में से ज्यादातर लोगों में से किसी की भी तैयारी इसका सामना करने की नहीं है, जबकि होना क्या चाहिए, होना क्या चाहिए, यू मस्ट लीड द चेंज, चेंज आपके पीछे आना चाहिए, आपको चेंज के आगे चलना चाहिए, यू मस्ट एंटिसिपेट द चेंज। एग्जाम्स हैं, तैयारी हो रही है, प्रिपरेशन लीव चल रही है, आपको एंटिसिपेट करना चाहिए कौन से क्वेश्चन आएंगे, क्या मेरी तैयारी है इनके बारे में, मैं कैसे इस क्वेश्चन का आंसर दूंगी। यू मस्ट लीड द चेंज। अभी क्या हुआ, क्वेश्चन पेपर आ गया, अरे ये तो मैंने पढ़ाया ही नहीं, ये चैप्टर तो छोड़ दिया था, ये तो टीचर सर ने बताया नहीं था, ये वाला टॉपिक ये तो पेपर में आ गया। फिर क्या होता है, पैनिक, डिजास्टर। आपको एंटिसिपेट करना चाहिए चेंज को। ये वही क्वेश्चन आया जो मैंने गेस किया था, जो जिसकी मैंने तैयारी की थी, आई विल गिव द बेस्ट आंसर एंड हाईएस्ट मार्क्स आई विल गेट, ये चैलेंज आपका होना चाहिए। चांस फेवर्स द प्रिपेयर्ड मैन, लुई पाश्चर। रेजिस्टेंस टू चेंज, हम में से आप में से ज्यादातर लोग, मोस्ट ऑफ अस बिलीव इन स्टेटस को। डॉक्टर द्विवेदी, शी इज रनिंग वन इंस्टीट्यूशन, वन फुल कॉलेज। क्या है यार, जैसे चल रहा है चलने दो, क्या परेशानी, ये सब ठीक तो है, ये चेंज क्यों लाना चाहते हो। Somebody is suggesting a, some faculty member is suggesting a change. आपका क्या जवाब होगा, क्या परेशानी, सब ठीक तो चल रहा है, all is well, result अच्छा आ रहा है, placement अच्छा हो रहा है, हमारे institution का नाम अच्छा है, ये change क्यों ला रहे हो। जो change ला रहा है, he is thinking of 5 years down the line. COVID आ गया, pandemic आ गया, किसी ने सोचा था, किसी ने कल्पना की थी कि 2.5 साल सब कुछ बंद हो जाएगा, लॉकडाउन हो जाएगा, हम लोग घर में कैद हो जाएंगे, किसी ने सोचा था। टेक्नोलॉजी केम टू ओवर रेस्क्यू, ऑनलाइन टीचिंग आपकी हो पाई, फैकल्टी को बहुत मेहनत करनी पड़ी उसके लिए, फैकल्टी को अपने को बहुत ज़्यादा रिचार्ज करना पड़ा, लेकिन न्यू चैलेंजेस में नए सोल्यूशंस आए, ऑनलाइन लर्निंग आई, वेबिनार्स मैंने बहुत से कंडक्ट किए। आज का आपका जो प्रोग्राम मैं कर रहा हूँ, फिजिकल ट्रेनिंग प्रोग्राम, इसके पहला जो पिछला मैंने प्रोग्राम किया था, दैट वाज ऑन 12th of February 2020 एट होटल हिल्टन इन मुंबई। होटल हिल्टन मुंबई में 12 फरवरी 2020 को मैंने फिजिकल ट्रेनिंग प्रोग्राम किया था प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पे। उसके बाद आज आपका प्रोग्राम, और ये इसके बीच में जो प्रोग्राम मैंने किए वो मैंने ऑनलाइन किए। आई कंडक्टेड लॉट ऑफ प्रोग्राम्स ऑनलाइन, स्टूडेंट्स के लिए बहुत, यूनिवर्सिटीज के लिए किए, ऑनलाइन प्रोग्राम किए, वेबिनार किए, लेकिन किसी ने सोचा नहीं था कि ऐसा भी फेज लाइफ में आएगा, बताया।
जो लोग चेंज को रेजिस्ट करते हैं उनको क्यों करते हैं? फियर ऑफ द अननोन, यार ये नया मॉडल ट्राई करेंगे कुछ गड़बड़ ना हो जाए, कुछ प्रॉब्लम ना आ जाए, कहीं कुछ दिक्कत ना हो जाए, फिर मेरी पोजीशन खराब होगी कि मैंने ये अप्रूव क्यों किया, ये चेंज मैंने अप्रूव क्यों किया। इसलिए जैसा चल रहा है, और ये आपके कॉलेज का एग्जाम्पल नहीं है, गो टू गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, आप जाइए ब्यूरोक्रेट से मिलिए, भोपाल में जाइए, सेक्रेटेरिएट में, सचिवालय में जाइए, IAS ऑफिसर से मिलिए, चीफ सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी, सीनियर IAS ऑफिसर से मिलिए, जितनी ऊंची कुर्सी पे बैठा है उतना चेंज को रेजिस्ट करेगा। क्यों? मैं कई बार मिला चीफ इंजीनियर लेवल के आदमी से मिला, बोला सर ये मेरा सजेशन है, बोला सिंह साहब आपका सजेशन तो बहुत अच्छा है, मुझे बहुत पसंद है, लेकिन सिंह साहब मेरा रिटायरमेंट 6 महीने बाद है, तो मैं इसमें क्यों करूं? मैं वापस खाली हाथ वापस आ गया। उस आदमी का रिटायरमेंट 6 महीने बाद है, वो 6 महीने शांति से बिताना चाहता है, वो डिस्टर्ब नहीं करना चाहता कि ये चेंज कर दूं, कुछ गड़बड़ हो जाए तो मेरा रिटायरमेंट में प्रॉब्लम ना आ जाएगी। ये सच्चाई है जीवन में, ब्यूरोक्रेट्स में बहुत ज़्यादा है। आप कोई भी अच्छा सजेशन दे के देखिए, राजी नहीं होंगे, अप्रूव नहीं करेंगे, रेजिस्टेंस टू चेंज। सर विंस्टन चर्चिल का बहुत अच्छा कोट है, विंस्टन चर्चिल वाज प्राइम मिनिस्टर ऑफ द यूनाइटेड किंगडम, ग्रेट ब्रिटेन लैंड, उन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे ही वाज प्राइम मिनिस्टर, उनका कोटेशन है, एवरी चैलेंज और एडवर्सिटी कैरीज द सीड ऑफ एन अपॉर्चुनिटी दैट कैन बी ट्रांसफॉर्म्ड इनटू प्रॉस्पेरिटी। Just as a kite rises against the wind, even the worst of troubles can strengthen us, unquote. Crisis, ये वर्ड जो है चाइनीज में इसका क्या अर्थ होता है? दो अर्थ होते हैं, डेंजर प्लस अपॉर्चुनिटीज। कोई भी क्राइसिस जो है वो आपके लिए खतरा भी लाती है और आपके लिए संभावना भी लाती है, अपॉर्चुनिटी भी लाती है। अगर वो क्राइसिस नहीं आती तो वो अपॉर्चुनिटी कभी नहीं आपको मिलती। डू नॉट कंप्लेन दैट द रोज ब्रश हैज थॉर्न्स, कभी शिकायत मत करिए कि गुलाब में कांटे हैं। हम लोग क्या शिकायत करते हैं? सर गुलाब का पौधा है लेकिन गुलाब में तो कांटे हैं। आप बोलिए क्या मजा आ गया, कांटों में गुलाब खिला हुआ है, कांटों में गुलाब खिला हुआ है। एक ही बात है, नजरिया अलग अलग है, सोचने का ढंग अलग अलग है। पहला आदमी डर रहा है कि यार गुलाब में तो कांटे हैं, हाथ लगाने से कांटा ना लग जाए। दूसरा आदमी कह रहा है वाह कांटों में कितना सुंदर गुलाब खिला हुआ है, मजा आ गया। ये पॉजिटिव एटीट्यूड है, ये होना चाहिए मैनेजमेंट मैनेजमेंट के लिए बहुत जरूरी है। लेट अस डिजाइन स्ट्रेटेजीज विद मेक एंड टेक एडवांटेज ऑफ अपॉर्चुनिटीज व्हाइल न्यूट्रलाइजिंग थ्रेट्स इन द एनवायरनमेंट। चेंज क्रिएट्स इट्स ओन टेम्पटेशन आइलैंड्स। अभी आज के जमाने में आप लोगों को तो नहीं आइडिया है, अभी आप लोग स्टूडेंट्स हैं, आपको नहीं, फैकल्टी के लोगों को शायद थोड़ा बहुत अंदाजा हो, कोविड की वजह से जॉब लॉस बहुत ज़्यादा हुआ है, बहुत से लोगों की नौकरी चली गई। नौकरी इसलिए चली गई कि इंडस्ट्री बंद है, इंडस्ट्री में ताला लगा है। अब जब इंडस्ट्री में ताला लगा है, प्रोडक्शन नहीं होगा तो रेवेन्यू नहीं आएगा, पैसा नहीं आएगा, और जब पैसा नहीं आएगा तो एम्प्लॉय की सैलरी कौन देगा, सैलरी का पैसा कहाँ से आएगा? उन्होंने ताला लगा के इंडस्ट्री बंद कर दी, एम्प्लॉय को रेड पिंक स्लिप दे के छुट्टी कर दी। अब सडनली एक एम्प्लॉई जिसकी एक फैमिली है, 5-6 मेंबर्स हैं, 2 बच्चे हैं, 2 पेरेंट्स हैं, उसका सोर्स ऑफ इनकम 0 हो गया, कैसे सरवाइव करेगा? तो
एनोरेक्सिक डाउनसाइजिंग, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी, अच्छा ऑटोमेशन, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन में ऑटोमेशन आ गया, जो काम 10 आदमी करते थे वो काम एक मशीन कर रही है, 10 आदमी चले गए, खाली हो गए, एक मशीन वो काम कर रही है, रोबोट्स काम कर रहे हैं, वेल्डिंग जो है, वेल्डिंग जो पहले एक वेल्डर करता था अब वो वेल्डिंग रोबो कर रहा है, रोबो वेल्डिंग कर रहा है, आदमी नहीं है, आदमी की नौकरी चली गई। तो एनोरेक्सिक डाउनसाइजिंग, ऑब्सेसिव इनोवेशन, इनोवेशन कई बार बहुत ऑब्सेसिव हो जाता है, तो ऑब्सेसिव इनोवेशन अगर आपने किया तो इनोवेशन का हमेशा रिजल्ट होगा कि जॉब लॉस विल बी देयर। डेट एडिशन, एडिक्शन, इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा कई बार कर्जा ले लेते हैं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट आप लोग जो पढ़ाते होंगे, तो आपने इतना डेट ले लिया है और डेट का रीपेमेंट आप नहीं करेंगे, इंटरेस्ट उस पर बनेगा, तो आपकी बैलेंस शीट की कंडीशन बहुत ख़राब होगी। अभी जो जितने भी आप देखें इक्विटी में, जब आप किसी भी शेयर को देखते हैं तो डेट टू इक्विटी रेशियो की बात हमेशा होती है, इट शुड बी लेस देन वन। अगर कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो मान लीजिए 1.5 है, दे विल नेवर एडवाइज यू टू इन्वेस्ट इन दैट कंपनी, दैट स्टॉक। डेट टू इक्विटी रेशियो कम से कम होना चाहिए, 0.05 है डेट टू इक्विटी रेशियो, मतलब इट इज डेट फ्री, यू कैन इन्वेस्ट देयर। सो डेट एडिक्शन, एक्स्ट्रा मैरिटल डाइवर्सिफिकेशन, आप अपने अनरिलेटेड फील्ड में डाइवर्सिफिकेशन लग कर रहे हैं जिससे आपका कोई लेना देना ही नहीं, जिसमें आपकी कोई कोर स्ट्रेंथ नहीं है, उस एरिया में भी आप पैसे लगा रहे हैं, क्या होगा? यू आर इनवाइटिंग ट्रबल, सुसाइड करने की कोशिश आप कर रहे हैं, ये होगा। हश हश एक्सपेंशन, बहुत तेजी से एक्सपेंशन कर रहे हैं, बहुत तेजी से एक्सपेंशन कर रहे हैं, बहुत आपको पेशेंस नहीं है, मुझे ओवरनाइट बहुत, मुझे मुकेश अंबानी बनना है, मुझे एक रात में मुकेश अंबानी बनना है, मुकेश अंबानी एक रात में मुकेश अंबानी नहीं बना। धीरूभाई अंबानी जब मुंबई आया तो उसकी जेब में 550 रुपये थे, धीरूभाई अंबानी जब मुंबई में स्टेशन पे उतरा तो उसकी जेब में 50 रुपये थे, कितना स्ट्रगल किया, अपने सिर पे उसने वो कपड़ों के, रेशम के कपड़ों के गट्ठे ढो ढो करके सिर पे मैनुअल लेबर कितना किया, सरकार के सचिवालय में जाके चपरासी को कितना सैल्यूट मारा धीरूभाई अंबानी ने, तब वो एक ऐसी सिचुएशन में छोड़ के गया जो आज मुकेश अंबानी दुनिया के 10 सबसे बड़े धनी लोगों में से एक है। ओवरनाइट नहीं हुआ, बहुत कड़ा परिश्रम किया, बहुत मेहनत की, बहुत ठोकरें खाई। गौतम अडानी स्कूटर पे पिलियन राइडर की तरह से बैठ के अपना मार्केटिंग करते थे, आज ये भी दुनिया के 10 सबसे बड़े धनी लोगों में से एक है। सो ये दुनिया की रीत है। निर्मा वाले जो थे पटेल साहब, वो साइकिल पे निर्मा बेचते थे, फ्री में सैंपल बांटते थे, फ्री में, तब निर्मा का ब्रांड उन्होंने डेवलप किया, बनाया। ये सब आपको रेपुटेशन मिसमैनेजमेंट, जस्ट हाउ डज वन रो अवे फ्रॉम दिस टेम्पटेशन, ये जो टेम्पटेशन है, ये जो लालच है, इससे कैसे बचें? हमारे पास मेन चैलेंज क्या है कि वी हैव टू मैनेज चेंज, चेंज से हमको सर्वाइव करना है, प्रॉस्पर करना है, चेंज को एज एन अपॉर्चुनिटी हमको देखना है। टाइप्स ऑफ चेंजेस क्या है? एंटीसिपेटेड चेंजेस, जिस चेंज को आप, जिस परिवर्तन को आप एंटीसिपेट कर सकते हैं, उस केस में क्या हो सकता है? You can lead the change. आप आगे मूव कर रहे हैं, चेंज आपके पीछे आ रहा है, एंटीसिपेटेड चेंज। इमरजेंट चेंज, इमरजेंट सडनली जो है गवर्नमेंट ने कुछ अपनी पॉलिसी अनाउंस कर दी, कुछ बदल दिया, कुछ टैक्सेशन चेंज कर दिया,
अब वो तो आपको फॉलो करना है, आपको आपकी कंपनी को वो सब नियम तो एक्सेप्ट करने पड़ेंगे, वो इमरजेंट है, आपके हाथ में नहीं है, बट सिचुएशन डिमांड, सिचुएशन की वजह से आपको उसको अभी फॉलो करना पड़ेगा। अपॉर्चुनिटी बेस्ड चेंज, अपॉर्चुनिटी बेस्ड चेंज का मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल, इलेक्ट्रिक व्हीकल, चार्जिंग स्टेशन लगाना, इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए मेंटेनेंस के लिए अपना कुछ तैयारी करना, क्योंकि अभी तो फ्यूचर है, 2030 तक सारी व्हीकल्स इलेक्ट्रिक व्हीकल होने का गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, गडकरी जी ने अनाउंस किया है। तो अपॉर्चुनिटी बेस्ड चेंज है, इसके लिए आपके पास समय है, आप तैयारी कर सकते हैं, यू कैन बी रेडी फॉर दैट। Anticipated changes, changes that are planned ahead of time and occur as intended. We must plan for the future because people who stay in the present will remain in the past. Abraham Lincoln ने ये कहा है। हमेशा आपको future की planning करनी पड़ेगी, especially ये students, boys and girls, आपको हमेशा future की planning करनी पड़ेगी। आज के 10 साल बाद क्या scenario होगा, आज के 20 साल बाद क्या सिनेरियो होगा, ये आपके लिए जरूरी है। इट इज नॉट वैलिड फॉर मी, आई मे नॉट बी देयर 10 इयर्स फ्रॉम डाउन द लाइन, आई मे नॉट बी देयर, बट यू विल बी देयर। द थिंग टू डू विद द फ्यूचर इज नॉट टू फोरकास्ट इट। ट्रेंड एनालिसिस आप लोग पढ़ाते होंगे अपने फैकल्टी के लिए, ट्रेंड एनालिसिस। Can our past and present trend be extrapolated to future? A big no. ये ऐसा नहीं है कि वो एक ट्रेंड चल रहा है तो उसको आगे उसी में एक्सट्रापोलेट कर दीजिए, ऐसे नहीं होता है। लाइफ इज नॉट सो ईजी, यू नेवर नो कितना बड़ा डिप आ सकता है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ भी हो सकती है, कुछ पता नहीं कल क्या होगा, 2030 तक क्या सिनेरियो होगा, कोई आदमी फोरकास्ट नहीं कर सकता। बट वी हैव टू बी रेडी फॉर द वर्स्ट केस सिनेरियो, बुरा से बुरा क्या हो सकता है, उसके लिए मुझे तैयार रहना चाहिए, एंड वी मस्ट होप फॉर द बेस्ट। आशा करना चाहिए कि अच्छा से अच्छा हो, लेकिन तैयारी बुरे से बुरे की होनी चाहिए। We look at the present through a rear view mirror, we march backwards into future. ये जीवन की सच्चाई है। अभी तक ऐसा ट्रेंड है, पिछले 20 साल में ऐसा हुआ है, तो अगले 10 सालों में भी ऐसा ही होगा? नहीं, 2020 में किसी ने कभी सोचा था कि लॉकडाउन भी कोई चीज होगी? लॉकडाउन भी, मास्क विल बिकम आवर लाइफ। आज शायद पहली बार मैं बिना मास्क के आया हूँ आपके पास, लेकिन मैं अपने मेरे लगेज में कई मास्क रखे हुए हैं। मेरी डॉटर ने मुझे मास्क दिए, N95 मास्क की, पापा इस रेलवे में बड़ी भीड़ होगी, ये मास्क जरूर पहनना, आई एम कैरिंग मास्क विद मी। कभी सोचा था? Emergent changes, changes that arise spontaneously from local innovation due to requirements of customization and were not originally anticipated. Opportunity-based changes, electric vehicle का example मैंने आपको दिया, opportunity-based, it is an opportunity for us, there can be many more examples. Models of change process, adjustment, adaptation, anticipation. एडजस्टमेंट क्या होता है जी? क्वेश्चन आंसर, ब्रेक, बायो ब्रेक। अच्छा अच्छा, ये बताइए, मेरा टाइम जो जितना लिमिट है उसमें मैं काफी पीछे चल रहा हूँ, तो आई थिंक मुझे पेस थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा जी। नहीं नहीं, ये बच्चे तो फिर वो रिवोल्ट ना कर देना कि आगे से आपके अगले इवेंट में कोई भी ना आए, ये ऐसी रगड़ाई हो गई कि अब आगे से नहीं आना है। सो फ्रेंड्स, वी विल हैव 5 मिनट्स बायो ब्रेक, स्ट्रेच,
स्ट्रेच ब्रेक, ब्रेक कर लीजिए, देन कम बैक क्विकली. मेरे मसाले में, मेरे पिटारे में अभी बहुत चीज़ें हैं और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, आप लोगों को मज़ा आएगा. सो कम बैक फास्ट सो दैट वी कैन प्रज्यूम. पता नहीं आपने इन बच्चों को ये चीज़ें पढ़ाई हैं या नहीं पढ़ाई हैं. व्हाट इज मिशन स्टेटमेंट? पढ़ाए स्टूडेंट्स को एडजस्ट करो, पढ़ाए मिशन स्टेटमेंट किसी भी कंपनी का क्या. आप अच्छी कंपनी में जब विजिट करते हैं तो वहाँ क्या लिखा होता है? मिशन, विजन, विजन स्टेटमेंट. विजन स्टेटमेंट मतलब क्या है? वेयर डू यू सी योर कंपनी 30 years फ्रॉम नाउ? 2050 में आपकी कंपनी कहाँ होनी चाहिए? क्या टर्नओवर होना चाहिए? क्या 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 यूएसपी होना चाहिए? मिशन, मिशन आपकी कंपनी क्यों एग्जिस्ट करती है? आपकी कंपनी क्या करती है और क्या हो, क्या बनना चाहती है? विजन एंड मिशन ऑफ योर लाइफ स्टूडेंट्स. एज ए स्टूडेंट व्हाट इज योर मिशन? हाईएस्ट रैंक से, हाईएस्ट मार्क्स से अपनी डिग्री हासिल करें. यू शुड बी इन द टॉप नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, टॉप मोस्ट. ये आपका मिशन होना चाहिए. और मिशन के बाद क्या करना है आपको? विराट कोहली बनना है, महेंद्र सिंह धोनी बनना है, वो भी मिशन हो सकता है. फिल्म स्टार बनना है, वो भी मिशन हो सकता है. पीवी सिंधु बनना है, वो भी मिशन हो सकता है. तो इस तरह से मिशन क्या चीज है? द बिजनेस द ऑर्गेनाइजेशन इज इन और वांट्स टू बी इन, दैट हैज टू बी द मिशन ऑफ द कंपनी. यू आर ए मैनेजर हियर, अपने को अपने रोल याद रखिए. आप मैनेजर हैं और एक कंपनी का मिशन है, मिशन स्टेटमेंट. मिशन स्टेटमेंट डिफाइंस द बेसिक रीजन फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन एंड हेल्प्स लेजिटिमाइज इट्स फंक्शन इन सोसाइटी. समाज में आपकी संस्था क्यों है और क्या चाहती है, ये मिशन स्टेटमेंट में लिखा होता है. और मिशन स्टेटमेंट शुड बी एज ब्रीफ एज पॉसिबल एंड एज क्रिस्प एज पॉसिबल. कुछ 8-10 लाइन का मिशन स्टेटमेंट लिखेंगे तो कोई पढ़ेगा नहीं, याद रखिएगा. पढ़ेंगे आप? पढ़ेंगे? एक पैराग्राफ का कुछ मिलेगा, पढ़ेंगे आप? आज आप सब SMS और WhatsApp वाले लैंग्वेज वाले लोग हैं, टेक्स्टिंग करने वाले. आप लंबी ईमेल भी नहीं पढ़ेंगे, स्किप करके आगे निकल जाएंगे, है ना? होता है ना. मिशन स्टेटमेंट बहुत ब्रीफ में आपकी कंपनी क्यों है, उसका क्या मिशन है और क्या करना चाहती है, ये होना चाहिए. बीसवीं शताब्दी बहुत इंटरेस्टिंग ये केस स्टडी बता रहा हूं मैं आपको. आपके प्रोफेसर आपको केस स्टडी पढ़ाते होंगे. मैं कोई हार्वर्ड बिजनेस स्कूल की केस स्टडी नहीं पढ़ाता हूँ, मैं ग्राउंड से रिलेटेड केस स्टडी पढ़ाता हूँ. एक रियल केस स्टडी है जो अमेरिका में घटी लेकिन हमारे लिए भी रेलेवेंट है. 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में अमेरिका में बहुत सी रेलवे कंपनीज थी. 20वीं शताब्दी का प्रारंभ मतलब 1900 1901 1902 onwards. तो ये जो अमेरिकन रेलवे कंपनीज थी उनका मिशन स्टेटमेंट क्या था? ये रियल केस स्टडी है, ये कहानी नहीं है. उनका मिशन स्टेटमेंट क्या था? टू प्रोवाइड ए क्वार्टर ऑफ ऑल द रेलवे माइल्स सोल्ड इन USA ओवर द नेक्स्ट डिकेड. कोई नई रेलवे कंपनी शुरू हुई, उसने अपना मिशन स्टेटमेंट बताया. क्या बताया?
अमेरिका में जो टोटल रेलवे माइल्स का बिजनेस है टोटल, उसका 1/4 मेरा शेयर होगा अगले 10 साल में. अगले 10 साल में अमेरिका में रेलवे का ट्रांसपोर्ट का जो बिजनेस है वो 25% शेयर मेरा 1/4 मेरे हिस्से में आएगा. कई कंपनी थी उनका ये सबका ये शेयर था. इस शेयर इसमें इस मिशन स्टेटमेंट कोई दिक्कत है? इस मिशन स्टेटमेंट में कोई दिक्कत है? मिशन स्टेटमेंट शुड बी स्मार्ट. स्मार्ट का क्या मतलब? स्पेसिफिक. एस फॉर स्पेसिफिक, एम फॉर मेजरेबल, मेजरेबल, ए फॉर अचीवेबल एंड आर फॉर रियलिस्टिक, टी फॉर टाइमलाइन. इस कसौटी पे इस मिशन स्टेटमेंट को रखिए. भाई 10 साल में 25% ही तो मांग रहा हूं. अचीवेबल है, स्पेसिफिक भी है. स्पेसिफिक है साफ साफ पता चल रहा है कि मैं क्या चाहता हूं अगले 10 साल में, मैं क्या अचीव करना चाहता हूं इसमें साफ साफ पता चल रहा है. स्पेसिफिक है, अचीवेबल है, मेजरेबल है, मेजर कर सकता हूँ क्योंकि 10 साल का टाइम दिया और 25% 1/4 मार्केट शेयर दिया. दोनों चीजें मेजरेबल है, रियलिस्टिक भी है, टाइम बाउंड है. 10 साल का टाइम दिया, 2005 में अगर ये मैंने रखा है तो 1950 तक मेरे पास 25% बिजनेस आ जाना चाहिए अमेरिका का. बट In less than 10 years, most of these American companies did close down. ये सारी अमेरिकन कंपनी 10 साल से कम समय में बंद हो गई. क्यों? Any guesses? क्या कमी रही? कमी ये रही कि उनका मिशन स्टेटमेंट गलत था. उनका मिशन स्टेटमेंट जिस पे वो बेस होके सारी उनकी फंक्शनिंग जिस चीज पे निर्भर थी वही गलत था. क्यों गलत था? इन द फर्स्ट इयर्स ऑफ दैट सेंचुरी, 19th century के शुरुआत के सालों में, at a place like Kitty Hawk, two brothers spent their days making flying machines. Wright brothers. Wright brothers 1900 के शुरुआती दशक में Kitty Hawk नाम की एक छोटी सी जगह पे flying machines बना रहे थे. अमेरिका का नक्शा अगर आप ध्यान दें तो वेस्ट कोस्ट से ईस्ट कोस्ट पे अगर आपको गुड्स ट्रांसफर करने हैं तो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है, बहुत थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर्स. ट्रेन से करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा. पेरिशेबल आइटम्स, जो पेरिश होने वाले, जो खराब होने वाले फल सब्जियां, ये तो रास्ते में ही खराब हो जाएंगी. जब आप पहुंचेंगे अनलोड करेंगे तो वो बेकार है, वो तो थ्रो अवे है, उनको कोई आप कंज्यूम नहीं कर सकते. तो रेलवे कंपनी का क्या वो मिशन? रेलवे कंपनीज बंद हो गई सारी क्योंकि उन्होंने सिर्फ ये सोचा था कि मैं जितने रेलवे माइल्स हैं ईस्ट कोस्ट वेस्ट कोस्ट, वेस्ट कोस्ट ईस्ट कोस्ट, नॉर्थ साउथ, जितना भी है अमेरिका में जितना है पूरा नेटवर्क है उसका 25% मेरा शेयर होगा. नहीं पॉसिबल है. जब इसने ये एरोप्लेन्स बना दिए तो रेलवे माइल्स से कोई क्यों भेजेगा? कोई प्लेन से भेजने लगे, प्लेन से जाने लगे लोग. खत्म हो गई रेलवे के, रेलवे का रोल ही खत्म हो गया. मिशन स्टेटमेंट अगर ये होता टू प्रोवाइड ए क्वार्टर ऑफ ऑल the transport miles sold in USA over the next 10 decades,
अगर इन रेलवे कंपनीज का मिशन स्टेटमेंट ये होता, रेलवे माइल्स की जगह पे ट्रांसपोर्ट माइल्स होता, देन इट वुड हैव बीन पॉसिबल दैट सम ऑफ दोज रेलवेज कंपनीज कुड हैव बिकम ओनर ऑफ एयरलाइंस. उनके पास एयरलाइंस की जहाज उनके पास आ जाते, वो जहाज से बेचते, रेलवे से क्यों बेचते सर? उनके पास जहाज भी थे, रेलवे भी होती. तो एक शब्द गलत होने की वजह से बंद हो गई कंपनी. रेलवे माइल, उन्होंने सिर्फ रेलवे माइल पे कंसंट्रेट किया, उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि यार ट्रांसपोर्ट माइल्स, भाई रेलवे माइल्स को सोचो भाई, रोड भी कर सकते हैं भाई. अभी हमारे यहाँ क्या हो रहा है, मोदी जी इस समय क्या कर रहे हैं? आप लोग अखबार वगैरह पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर, अभी गूगल पे भी आता है सब कुछ. वाटर ट्रांसपोर्ट, नदियों में जहाज चलेंगे, नदियों से ट्रांसपोर्टेशन होगा. वाराणसी से कल कोलकाता तक, हुगली तक शुरू कर दिया उन्होंने. फ्यूल कितना बचेगा सोचिए, अगर आप डाउन स्ट्रीम जा रहे हैं, फ्यूल कितना बचेगा? सड़क पे जो रश है वो कितना कम हो जाएगा? ट्रेन का लोड कितना कम हो जाएगा? एयरक्राफ्ट का कार्गो कितना कम हो जाएगा? ये होता है विजन और ये होता है मिशन. कि वाटर वेज ट्रांसपोर्ट अभी इंडिया में बहुत जोर देकर के सरकार काम कर रही है. लिंकिंग ऑफ रिवर्स, अगर लिंकिंग ऑफ रिवर्स हो गई तब तो वाटर ट्रांसपोर्ट और ज्यादा बढ़ेगा. आप एक रिवर से दूसरे रिवर में चले गए, कार्गो, आपका कार्गो वगैरह कितना अच्छा हो जाएगा. टू प्रोवाइड ए क्वार्टर ऑफ ऑल द ट्रांसपोर्ट माइल्स सोल्ड इन यूएसए ओवर द नेक्स्ट डिकेड, टू प्रोवाइड ए क्वार्टर ऑफ ऑल द रेलवे माइल्स सोल्ड इन यूएसए ओवर द नेक्स्ट डिकेड, व्हाट विल आवर बिजनेस बी. हम लोग ज्यादातर क्या सोचते हैं, आप अपने को एक बिजनेसमैन के रोल में रख के देखिए, हम लोग ज्यादातर क्या सोचते हैं, व्हाट विल आवर बिजनेस बी. अभी आज मेरा टर्नओवर कितना है? 10 बिलियन है. अगले 5 साल में मैं कितना बिजनेस चाहता हूं? 25 बिलियन. व्हाट विल आवर बिजनेस बी. इसकी जगह पे क्या सोचना चाहिए, व्हाट शुड आवर बिजनेस बी. विल नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप एक्सट्रापोलेट नहीं कर सकते. प्रेजेंट कैन नॉट बी एक्सट्रापोलेटेड इनटू फ्यूचर. ऐसा नहीं है कि डॉटेड लाइन से आप एक्सट्रापोलेट कर दीजिए और वही होगा जीवन में, ऐसा नहीं है. जीवन इतना आसान नहीं है, जीवन बहुत कठिन है. अप्रत्याशित चीजें होंगी, पेंडेमिक, कभी किसी ने सोचा था, कभी किसी ने इसके बारे में प्लानिंग की थी कि ऐसा भी हो सकता है? बट हुआ. तो आपको सोचना चाहिए कि व्हाट शुड आवर बिजनेस बी. ये देखिए, व्हाट शुड आवर बिजनेस बी, ट्रांसपोर्ट माइल्स. वो लोग क्या सोच रहे थे? रेलवे माइल्स. कि आज मेरे पास 5% शेयर है, मुझे इसको 5 को 25 में बढ़ाना है. 0 हो गया, 5 भी चला गया. अगर उन्होंने सोचा होता ट्रांसपोर्ट माइल्स, तो उनमें से कुछ के पास एयरलाइंस आ गई होती और वो आज भी सर्वाइव कर रहे होते. कॉशन, द चेंज प्रोसेस मस्ट बी परफॉर्म विद द पीपल एंड नॉट इम्पोज्ड ऑन द पीपल. इट इज इंपरेटिव टू हैव ए प्रॉपर सिस्टम वेयर पीपल आर कंसल्टेड अबाउट चेंजेस. मिशन स्टेटमेंट जिस समय बनाया जाता है, आई डोंट नो आप लोगों की कंपनी का सर NAAC एक्रेडिटेशन हुआ है, तो आपको फिर मिशन स्टेटमेंट आपका भी होना चाहिए. आपका मिशन स्टेटमेंट क्या है? और जिस समय मिशन स्टेटमेंट बनता है, वाइड कंसल्टेशन होना चाहिए, सबका कंसल्टेशन होना चाहिए, सबका इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए. पता नहीं कौन सा आदमी कोई गोल्डन आइडिया दे दे. गोल्डन आइडिया कहाँ से आए, किस सोर्स से आए, मालूम नहीं. You never know. हाँ बिल्कुल, ये तो आपको एक बेसिकली प्रोसेस को इनिशिएट करना है.
ट्रिगर करता है। चेंज मेकिंग थिंग्स डिफरेंट, प्लान चेंज, चेंज एक्टिविटीज दैट आर इंटेंशनल एंड गोल ओरिएंटेड। इसको मैं थोड़ा सा स्किप करूंगा क्योंकि इसमें फोर्सेस ऑफ चेंज, द बिगेस्ट डिसरप्शन ऑफ ऑल टाइम्स, एनी केसेस, मैंने कई बार हिंट भी दी है। आर यू मेंटली विद मी और नॉट? द बिगेस्ट डिसरप्शन ऑफ ऑल टाइम्स क्या हुआ है? मोबाइल को तो डिसरप्शन नहीं बोलेंगे, मीडिया इट इज हेल्पिंग यू इन सम वे, यानी वो एडिक्शन के टर्म्स में आपकी बात मैं अप्रिशिएट करता हूँ, बिकॉज आई एम ऑल्सो ए विक्टिम ऑफ इट, मैं खुद भी शिकार हूँ उसका। लेकिन आप ये देखिए स्टूडेंट, डियर स्टूडेंट्स, अभी जो हमारे सिनेरियो में बिगेस्ट डिसरप्शन है वो क्या है? जस्ट नाउ, दो साल पहले 2020 में COVID-19, दिसंबर 2019 फर्स्ट केस वाज डिटेक्टेड। दिस हैज बीन द बिगेस्ट डिसरप्शन ऑफ ऑल टाइम्स। इसने बिजनेस को डिसरप्ट किया, इसने एजुकेशन को डिसरप्ट किया, इसने एम्प्लॉयमेंट को डिसरप्ट किया, इसने खाने पीने को डिसरप्ट किया, इसने आपके घर से निकलने को डिसरप्ट किया, सबको तो डिसरप्ट किया। आप बिना मास्क पहने हुए सड़क पे पकड़े गए तो फाइन देना पड़ा, सबको डिसरप्ट किया कोविड। वी ऑल हैव फेस्ड इट रिसेंटली। इट इज ऑल्सो ए चेंज, बट अनएंटिसिपेटेड चेंज। इसके लिए हम लोग कोई तैयारी नहीं कर सकते थे। किसको मालूम था कि ऐसा हो जाएगा? क्या तैयारी कर सकते थे? ये तो पोस्ट एडजस्टमेंट हमको करना पड़ा, लॉकडाउन करना पड़ा, फिर मास्क लगाना पड़ा, सोशल डिस्टेंसिंग करनी पड़ी, ये सब चीजें हमको करनी पड़ी। एडजस्टमेंट किया हमने, वो प्राइम मिनिस्टर तक से शुरुआत हुई, वो उन्होंने अपील की, तब हम लोगों ने शुरुआत की, उनकी बात मानी। फ्रॉम ए कैटरपिलर टू ए बटरफ्लाई, कैटरपिलर से बटरफ्लाई की जर्नी जो है वो इस तरह की दिखाई गई है। चेंज वर्सेस ट्रांसफॉर्मेशन, अभी आपने जो बात का इशारा किया है, चेंज वर्सेस ट्रांसफॉर्मेशन। मैनेजर्स कैन डिनाई द नीड्स टू ट्रांसफॉर्म एंड लेट द कंपनी गो डाउन द हिल। आप लोगों को, बच्चों को नहीं पता होगा ये सारी चीजें, फैकल्टी में शायद किसी को पता होगा, एडॉल्फ हिटलर, मोस्ट सक्सेसफुल लीडर, फ्यूरर उसको जर्मन में कहते हैं, फ्यूरर का मतलब द लीडर, अनडिस्प्यूटेड लीडर ऑफ द जर्मन मासेस, ही लेड द कंट्री डाउन हिल। क्या हुआ? बर्बाद हो गया, द नेशन गॉट डिस्ट्रॉयड बिकॉज ऑफ सेम एम्बिशंस ऑफ वन पर्सन। एक आदमी पूरे देश को तबाह हो बर्बाद कर सकता है। तो लीडर, आप लोग मैनेजर के रोल में आप अपनी कंपनी को बर्बाद भी कर सकते हैं, याद रखिए, आपको उससे बचना है। इवेंचुअली क्या चाहिए? कंपनी की ग्रोथ जो है वो कॉमन ऑब्जेक्टिव होना चाहिए सारे का, मैनेजर का, एम्प्लॉई का, फोरमैन का, ब्लू कॉलर वर्कर का, टॉप मैनेजमेंट का, सबका कॉमन एजेंडा पॉइंट क्या होना चाहिए? ग्रोथ एंड वेल बीइंग ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। ये जर्नी फ्रॉम कैटरपिलर टू बटरफ्लाई ट्रांसफॉर्मेशन।
चेंज ऑप्शंस क्या होने चाहिए, स्ट्रेटेजीज, टेक्नोलॉजी, फिजिकल सेटिंग, पीपल। ओवरकमिंग रेजिस्टेंस टू चेंज, ये जो रेजिस्टेंस टू चेंज है जो हम में सब में है, मेरे अंदर भी है, आप सब में है, कोई ऐसा नहीं कह सकता कि जिसके अंदर रेजिस्टेंस टू चेंज ना हो। तो इसको ओवरकम कैसे करें? एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन, अभी जो हम लोग कर रहे हैं, इस सेशन का क्या पर्पस है? आपके मन से रेजिस्टेंस टू चेंज का बिल्कुल भी डर हटा दीजिए। डोंट कंप्लेन दैट रोजेज हैव थॉर्न्स, रिजॉइस दैट ए थॉर्न बुश बियर्स रोजेज। पार्टिसिपेशन, आपको सबको पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। फैसिलिटेशन एंड सपोर्ट, जब कोविड आया एवरीबडी गॉट वैक्सीनेटेड, वैक्सीनेशन लिया आपने, फर्स्ट डोज लिया, सेकेंड डोज लिया, हमारे जैसे लोगों ने बूस्टर डोज लिया, प्रिवेंशन डोज लिया, एवरीबडी कोऑपरेटेड। इंडिया बिकेम द फर्स्ट कंट्री टू वैक्सीनेट सो मेनी पीपल, किसी और देश में इतना बड़ा कि वैक्सीनेशन नहीं हो पाया। नेगोशिएशन, मैनिपुलेशन एंड कोऑपरेशन, कोएर्शन, ये सारे चीजें आप हो सकती हैं। नाउ डियर फ्रेंड्स, आई विल डॉन द हैट ऑफ ए शेफ, आई एम गेटिंग ट्रांसफॉर्म टू ए शेफ, एंड व्हाट आई एम गोइंग टू गिव यू, आई एम गोइंग टू गिव यू रेसिपी। रेसिपी शेफ क्या देगा? शेफ तो रेसिपी ही देगा। आई एम गोइंग टू गिव यू द रेसिपी फॉर ए सक्सेसफुल चेंज प्रोसेस। एक सक्सेसफुल चेंज प्रोसेस के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए, ये मैं आपको अगली कुछ स्लाइड्स में दूंगा। और ध्यान से देखिए, और एक बात याद रखिए, किसी भी रेसिपी में सारे इंग्रेडिएंट्स सही प्रोपोर्शन में होने चाहिए। अगर नमक ज्यादा हो गया नहीं खा सकते, अगर मिर्ची ज्यादा हो गई नहीं खा सकते, वेस्ट और फेंकनी पड़ेगी, वो डिश बेकार हो जाएगी। अगर शुगर ज्यादा हो गई वो स्वीट नहीं खा सकते, मैं तो डायबिटिक हूं, मैं तो वैसे ही नहीं खा पाऊंगा। तो एक इंग्रेडिएंट इन राइट प्रोपोर्शन होना चाहिए, ये शेफ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और ध्यान से सुनिएगा, इसको मिस मत करिए। जो थोड़ी सी अनइम्पॉर्टेंट स्लाइड थी वो मैंने स्किप कर दी, क्योंकि टाइम इज ए बिग कॉन्स्टेंट, यू मस्ट ऑनर। रेसिपी ऑफ ए सक्सेसफुल चेंज प्रोसेस, इनग्रेडिएंट्स ऑफ ए चेंज प्रोसेस, इसमें देखिए क्या होना चाहिए। विजन, क्या क्या चीजें होनी चाहिए? विजन, रिसोर्सेस, स्किल्स, मोटिवेशन, एक्शन। विजन प्लस रिसोर्सेस प्लस स्किल प्लस मोटिवेशन प्लस एक्शन, ऑल दीज इंग्रेडिएंट्स टुगेदर इन राइट प्रोपोर्शंस विल लीड टू सक्सेसफुल चेंज। कुछ समझ में आ रहा है? अब थोड़ा इलेबोरेट कर देता हूं, आई विल इलेबोरेट वन बाय वन। अगर ये एक पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट मिसिंग है, मान लीजिए आपका कॉलेज का कुछ चेंज करना चाहते हैं, डॉक्टर द्विवेदी वांट्स टू इंट्रोड्यूस सम बिग चेंज, पॉजिटिव चेंज फॉर द गुड ऑफ द इंस्टीट्यूशन, उनके पास एक पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट नहीं है, तब क्या होगा? विल टेक वन बाय वन। विजन नहीं है, अमेरिकन कंपनीज में क्या था, जन स्टेटमेंट तो बहुत अच्छा था, बहुत इम्प्रेसिव था, लेकिन वो कंपनी बंद हो गई क्योंकि विजन नहीं था। वो सिर्फ रेलवे माइल को सोच रहे थे, तब तक राजस ने जहाज बना दिया, और वो रेलवे ट्रेन जा रही है और जहाज जा रहा है, तो कौन रेलवे में जाएगा फिर? जहाज तो तुरंत पहुंचा रहा है और रेलवे तो अभी 5 दिन में पहुंचाएगी। सो इनमें वन बाय वन वी विल सी, अगर नहीं होगा तो क्या फर्क पड़ेगा।
ये देखिए इंग्रेडिएंट्स ऑफ ए चेंज प्रोसेस बर्निंग नॉट हैविंग एनी वन ऑफ द इंग्रेडिएंट्स मे लीड टू ऑर्गेनाइजेशनल मेल एडजस्टमेंट सिंड्रोम ऑर्गेनाइजेशनल मेल एडजस्टमेंट सिंड्रोम हो जाएगा अगर एक भी इंग्रेडिएंट नहीं होगा. अब देखिए वन बाय वन क्या इंग्रेडिएंट नहीं होगा तो कौन सा ऑपरेशनल मेल एडजस्टमेंट सिंड्रोम होगा. ये एक बहुत अच्छी बुक है एलिस इन वंडरलैंड एलिस एडवेंचर्स इन वंडरलैंड की बुक का एक कोटेशन है आपके लिए दिया है. वुड यू टेल मी प्लीज विच वे आई टू गो फ्रॉम हियर सेड एलिस दैट डिपेंड्स ए गुड डील ऑन वेयर यू वांट टू गेट टू सेड द चेशायर कैट. आप सब हैं हाईवे पे हैं और किसी से पूछते हैं विच वे शुड आई गो तो पहले वो पूछेगा कि भाई पहले ये तो बताओ कि जाना चाहते हो. अगर जाना कहाँ चाहते हो नहीं मालूम तो कहीं भी जाओ इट डजंट मैटर कभी नहीं पहुंचोगे अपने डेस्टिनेशन पे अगर पता ही नहीं कि मुझे जाना कहाँ. तो विजन अगर नहीं है मान लीजिए विजन मिसिंग है ये जो मैंने इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट बताई थी उसमें आप देख रही है विजन खाली है विजन नहीं है. The company, the institution does not have a vision. बाकी सब है resources हैं skill है motivation है action है but if vision is not there it will lead to confusion or myopic amoeba syndrome. Operational maladjustment syndrome जो बोला था वो myopic amoeba syndrome. What is myopia? Short sightedness. दूर का दिखता ही नहीं है मुझे अखबार पढ़ सकता हूँ लेकिन सामने क्या है पता नहीं दैट हो जाएगा. सो मायोपिया सिंड्रोम लैक ऑफ नो फर्दर ओरिएंटेशन लिटिल थॉट टू स्ट्रेटेजी है सेंस ऑफ डायरेक्शन एंड एडवांस प्लानिंग लिव डे डे वीक टू वीक. हमारा जो वर्किंग है वो डे टू डे वीक टू वीक. वी डोंट हैव ए फाइव ईयर प्लान वी डोंट हैव ए डिकेड प्लान We don't have a vision. Institution को किस height पे मुझे ले जाना है नहीं है मेरे पास. Industry को मुझे किस level पे ले जाना है तो vision ना होने से ये होगा. And amoeba syndrome means lack of a strong direction from top executive, not enough structure, order or guidance leading to activity trap. Activity trap का मतलब doing things without knowing where one is heading to. चल रहे हैं कि पता ही नहीं जा कहाँ रहे हैं. एंड ये विजन जो जरूरी है मोस्टली टॉप मैनेजमेंट से जरूरी है. हु इज द विजन फॉर द ऑर्गेनाइजेशन टॉप मैनेजमेंट. क्योंकि आदमी को पता नहीं कंपनी 10 साल बाद 20 साल बाद कंपनी कहाँ होगी. टॉप मैनेजमेंट हैज टू हैव ए प्रॉपर विजन. बोला देखिए रिसोर्सेज नहीं है विजन है बाकी सारे बट रिसोर्सेज नहीं है फिर क्या होगा. इट विल लीड टू फ्रस्ट्रेशन. आपके पास बहुत अच्छा कॉलेज है बहुत अच्छी लेबोरेटरीज है बहुत आप स्टूडेंट्स हैं पूरा बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स हैं ब्राइट स्टूडेंट्स हैं डेफ फैकल्टी कैसे रन करेंगे. क्लासेस लेक्चर थिएटर्स साथ में बने हुए हैं सब में एक फैकल्टी होना चाहिए नहीं फैकल्टी कैसे रन करें कैसे आप बचेंगे अपना विजन मिशन. आप समझ रहे हैं मेरी बात को. रिसोर्सेज जरूरी है ये तो ये भी अगेन टॉप मैनेजमेंट हैज टू अप्रिशिएट कि प्रॉपर रिसोर्सेज चाहिए. यार एक आदमी को कितना स्ट्रेच करोगे. स्ट्रेच तो कर सकते हो हमारे इंडियंस इस मामले में बहुत फ्लेक्सिबल है. एक लेक्चरर जो है वो कई लेक्चर एक साथ ले लेता है एक वीक में. AICTE कुछ एक प्रॉपर फॉर प्रोफेसर्स इट गिव्स 16 लेक्चर्स पर वीक. व्हेन आई वाज ए प्रोफेसर माय वर्कलोड वाज 16 आवर्स पर वीक. उसमें लैब का भी काम था और लेक्चर का भी था. तो आप 16 को स्ट्रेच करके 20 कर दोगे 30 कर दोगे 16 को स्ट्रेच करके 100 तो नहीं कर पाओगे. तो रिसोर्सेज होना बहुत जरूरी है. अगर रिसोर्सेज नहीं है तो फ्रस्ट्रेशन होगा. फ्रस्ट्रेशन का मतलब क्या है इसको
ऑपरेशनल मेल एडजस्टमेंट सिंड्रोम में क्या बोलेंगे, बग्घी विप सिंड्रोम, घोड़े के आगे बग्घी जोतना, बग्घी घोड़े के पीछे होनी चाहिए ना, बग्घी को लाके आप घोड़े के आगे जोत दीजिए और घोड़े से बोलिए कि दौड़ो, तो क्या दौड़ पाएगा, कहाँ जाएगी बग्घी, विजन है, रिसोर्सेज है, मोटिवेशन है, एक्शन है, लेकिन स्किल नहीं है, स्किल नहीं है। सिंह साहब, फैकल्टी का स्किल, भाई सेमेस्टर, पूरे सेमेस्टर क्लासेस चलेंगे, एग्जामिनेशन तो बाहर से आएगा, पेपर तो यूनिवर्सिटी से कहीं सेट होगा, पता नहीं दूसरी यूनिवर्सिटी का पेपर सेटर होगा, एग्जामिनर होगा, वो क्या पेपर में देगा। फैकल्टी में अगर स्किल्स नहीं है क्या होगा, इफ फैकल्टी इज नॉट प्रॉपरली, आई विल नॉट से क्वालिफाइड, बिकॉज क्वालिफाइड नहीं होता तो फैकल्टी ही नहीं होता, फैकल्टी है इसका मतलब क्वालिफिकेशन है, बट देयर इज ए डिफरेंस बिटवीन क्वालिफिकेशन एंड स्किल। स्किल अगर मिसिंग है तो वो फिर क्या होगा, पुअर क्वालिटी, रिजल्ट खराब हो जाएगा, रिजल्ट एग्जामिनेशन पे का जो रिजल्ट है वो खराब हो जाएगा। हु विल सफर, ब्रांड नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन विल सफर। बच्चे तो खैर सफर करेंगे लेकिन इंस्टीट्यूशन ज्यादा सफर करेगा, यार इस इंस्टीट्यूशन से तो रिजल्ट बहुत खराब हो गया। तो ये हमें जरूर ध्यान रखना है कि प्रॉपर स्किल सेट भी होना चाहिए। अच्छा, इसके बाद अगला जो इंग्रेडिएंट है मोटिवेशन, विजन है, रिसोर्सेज है, स्किल है, एक्शन है, लेकिन मोटिवेशन नहीं है। पढ़ा रहा हूं, क्लास में आ गया हूं, बायनोमियल थ्योरम अपनी प्रूव कर रहा हूं और पढ़ा के चला गया, मुझे मतलब नहीं, स्टूडेंट ने समझा नहीं समझा, मैंने जो बोला वो स्टूडेंट के एंटीना के ऊपर से गया या अंदर कुछ कैच हुआ या नहीं हुआ, मुझे कुछ मालूम नहीं, मोटिवेशन ही नहीं है, एक सजा के तौर पे मैं अपनी ड्यूटी भुगत रहा हूँ, क्या नतीजा होगा। स्लो पेस ऑफ चेंज, रैट रेस सिंड्रोम, चूहे चूहा दौड़ होगी, जो चेंज बहुत फास्ट होना चाहिए, जो अच्छी क्वालिटी बहुत फास्ट निकलनी चाहिए, बैच ऑफ स्टूडेंट्स बहुत अच्छे निकलने चाहिए, वो एक एक साल बाद बढ़ा के निकल रहे हैं, कुछ दो साल बढ़ा के निकल रहे हैं, कुछ तीन साल बढ़ा के निकल रहे हैं, क्राइसिस हो जाएगी। रैट रेस सिंड्रोम का मतलब लैक ऑफ मोटिवेशन, टॉक्सिक क्लाइमेट कमिंग फ्रॉम ऑप्रेसिव प्रिमिटिव स्लेव ड्राइविंग पॉलिसी। स्टूडेंट का मोटिवेशन लेवल, देखिए एक चीज हमेशा हमेशा रखिए, जब भी ये वर्ड आता है टीचिंग लर्निंग साथ साथ आता है, सिर्फ टीचिंग से काम नहीं चलेगा, टीचिंग मीनिंगलेस है अगर लर्निंग नहीं है, अगर आप मोटिवेटेड नहीं हैं और आपको नहीं सीखना है, आपके सामने दुनिया का सबसे बेस्ट प्रोफेसर भी पढ़ा रहा है, बेकार है, बेकार है। तो मोटिवेशन क्यों जरूरी है, और मोटिवेशन के बारे में मैं आपको एक बात बताऊं, स्टूडेंट्स का मोटिवेशन जो है इट एक्सटेंड्स वे बियॉन्ड द क्लासरूम। प्रोफेसर आया क्लास में लेक्चर देके, अपना एक घंटे का लेक्चर देके चला गया, बट आपके लेवल पे जो उसने पढ़ाया है, जो चीजें उसने बोली हैं, हिज वर्ड्स शुड कीप रिंगिंग इन योर ईयर्स। आप शाम को घर पे जाइए, रिवाइज करिए,
उसको उसमें जो चीजें जो नहीं समझ में आई है, टेक द हेल्प ऑफ गूगल, टेक द हेल्प ऑफ, अभी तो आपके पास रिसोर्सेज बहुत हैं। कुछ नहीं समझ में आया, नेक्स्ट क्लास में उस प्रोफेसर से पूछिए, सर ये चीज नहीं समझ में आई है, प्लीज सर रिपीट कर दीजिए। ही विल डू इट हैपिली। मैं नहीं जानता कि कोई भी फैकल्टी इतना मोटिवेटेड नहीं होगा कि वो रिपीट नहीं करेगा। तो आपका मोटिवेशन के बिना टीचर का मोटिवेशन तो बेकार है, क्योंकि वो इफेक्टिव ही नहीं है। फिर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस क्यों कहा गया है? सिर्फ टीचिंग से तो काम नहीं चलेगा। मैं कितना भी नॉलेजेबल हूं, अगर मेरे स्टूडेंट को कोई इंटरेस्ट नहीं है मेरी बात में, तो आप क्या करेंगे? कैसे उसको समझाएंगे? कोई इंजेक्शन तो नहीं दे देंगे कि इंजेक्शन दे दिया उसको सब समझ में आ गया? ये जो अभी सिंह साहब ने बात कही है कि आपके एंड आपका रोल, यू आर ए पार्ट ऑफ दिस चेंज प्रोसेस। ये सिर्फ एक पार्टी गेम नहीं है, इट इज ए टीम गेम। एवरीबडी हैज टू प्ले ए रोल। कोई बड़ी इंडस्ट्री में जाइए जहाँ मशीन चल रही है, प्रोडक्शन हो रहा है, वर्कर हैज ए रोल, सुपरवाइजर हैज ए रोल, डिजाइनर हैज ए रोल, मैनेजर हैज ए रोल, फाइनेंस पीपल हैव ए रोल, रॉ मटेरियल खरीद के टाइम से आना चाहिए, परचेज हैज ए रोल, टॉप मैनेजमेंट हैज ए रोल, एवरी फंक्शन हैज ए रोल, एंड एवरी फंक्शन शुड बी हैविंग एनफ मोटिवेशन। कैनॉट बी कि एक पार्टी का मोटिवेशन है बाकी सब नहीं है, नहीं कुछ बात नहीं है। अभी खत्म कर देते हैं। तो ये आपको समझ में आ रहा है ना? अगर मोटिवेशन नहीं है तो चेंज होगा। देखिए, मोटिवेशन नहीं होने पे मैंने ये नहीं लिखा कि चेंज नहीं होगा, लेकिन बहुत स्लो होगा, पेनफुली स्लो होगा, पेनफुली स्लो होगा, मजा नहीं आएगा, वो जर्नी को आप एंजॉय नहीं करेंगे। होगा, रिजल्ट आएगा, आप पास हो जाओगे, डिग्री मिल जाएगी, नौकरी मिल जाएगी, लेकिन इंडस्ट्री में जो आप टॉप पोजीशन पे पहुंचना चाहते हो वो शायद नहीं पहुंच पाओगे। एक्शन सब कुछ है, अब सब कुछ है लेकिन एक्शन नहीं है। एक्शन का मतलब स्टूडेंट्स के लिए पढ़ाई नहीं कर रहे, रिवीजन नहीं कर रहे। आज के सेशन में क्या की पॉइंट्स थे कुछ आपको पता नहीं, आपस में डिस्कस नहीं कर रहे, अपनी फैकल्टी से डिस्कस नहीं कर रहे, एक्शन नहीं है, तो क्या होगा? नॉन रियलाइजेशन, रिगर मॉर्टिस सिंड्रोम। रिगर मॉर्टिस वर्ड किसी को पता है? फैकल्टी को तो पता ही होगा, डेथ होने के बाद रिगर मॉर्टिस सेट्स इन द डेड बॉडी, बॉडी बिल्कुल अकड़ जाती है, फ्लेक्सिबिलिटी खत्म हो जाती है, हाथ अगर ऐसे बंद है तो बंद ही रहेगा, आप सीधा नहीं कर सकते। दिस इज नोन एज रिगर मॉर्टिस सिंड्रोम। रिगर मॉर्टिस सिंड्रोम में क्या होता है? Conditions of inertia and constricted activity prevail. Primary organization value is structure and order. Ingredients of a change process: vision plus resources plus skill plus motivation plus action. They all give you successful change. Caution: ensure to have a proper mix of all the ingredients in right proportions. पहली बात, हर इंग्रेडिएंट होना चाहिए, फिर राइट प्रपोर्शन में होना चाहिए, ओवर नहीं होना चाहिए, एक्सेस में नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि ये जो है एक्शन एक्सेस में हो रहा है। वर्क लाइफ बैलेंस भी जरूरी है। पढ़ाई करिए लेकिन खेलिए, स्पोर्ट्स में हिस्सा लीजिए। अभी क्या है, मोबाइल पे ही खेल हो रहा है। आपके यहाँ, आपके कैंपस में इतनी बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर है,
स्पोर्ट्स का, आप जब जॉब में जाओगे वहां आपको बैडमिंटन कोर्ट नहीं मिलेगा, स्विमिंग पूल तो दर्शन नहीं होंगे कभी आपको, आपके घर से जो है 30 किलोमीटर दूर पे स्विमिंग पूल होगा, कैसे जाओगे? आपके कैंपस में इतनी अच्छी अच्छी फैसिलिटीज है, स्क्वैश कोर्ट भी होगा, तो ये सब भैया टाइम दो, खेलो। पीवी संधु ऐसे ही निकली है, सचिन तेंदुलकर ऐसे ही निकला है, खेलो, स्पोर्ट्स में हिस्सा लो, वर्क लाइफ बैलेंस करो, पढ़ाई में भी हिस्सा लो, सब में करो, हैव ए प्रॉपर मिक्स। रोड मैप ऑफ चेंज प्रोसेस ये आप लोगों ने पढ़ी होगी, आप लोगों ने पढ़ी होगी, बहुत फेमस बुक है, और ये तो इट इज ए मस्ट रीड फॉर मैनेजमेंट स्टूडेंट्स, आप लोगों के लिए मस्ट है, ये आपके लोगों ने करी होगी, स्पेंसर जॉनसन। इस किताब का क्या सबसे बड़ा मैसेज क्या है? चेंजेस देखते रहना। The writing on the wall क्या है? Change happens and will happen. You cannot stop it. Change को रोक नहीं सकते. Change is inevitable. Global scene change होगा. China क्या करेगा? USA क्या करेगा? North Korea क्या करेगा? आपके हमारे हाथ में नहीं है. Ukraine का ही देख लीजिए. 26 फरवरी से वार चल रही है, लोगों ने सोचा था कि 3 दिन में तो रशिया कब्जा कर लेगा, अभी तक नहीं हो पा रहा है, आगे क्या होगा मालूम नहीं, कहीं न्यूक्लियर ना प्रॉब्लम डायमेंशन ना आ जाए, यू नोबडी नोज, वी आर कीपिंग आवर फिंगर्स क्रॉस्ड। सो चेंज हैपेंस, एंटिसिपेट चेंज, मॉनिटर चेंज, अडेप्ट टू चेंज क्विकली, चेंज, enjoy the change, be ready to change quickly. You cannot change anyone except yourself, ye Gandhi ji ne kaha hai shayad. After you have become an example, you can inspire others to change. Ye bahut important cheez hai. Ye kai jagahon pe ye maine kuch organizations pe ye poster lage hue dekhe. Oh God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Very important. मैं अभी जाके इस दीवार को मूव करने के लिए कोशिश करूं, जी जान लड़ा दूं कि इस दीवार को मूव करना है, कल शाम तक मैं इस दीवार को मूव करके जाऊंगा, will it happen? I must know the difference. ये क्या possible है, क्या नहीं possible है, पता होना चाहिए मुझको। ऐसी चीज़ में मत energy waste करो जो possible नहीं है। Tough times never last, but tough people do. This is a very famous book. एक चीज़ आप लोगों से और बताऊँ students. Be an avid reader. By reading, I am not hinting at reading fiction, serious reading. Books are your best friend. Levin's 3-step change model, unfreezing, moving, refreezing. We will quickly go through this. Unfreezing, moving, refreezing. लास्ट, अभी आप लोग बहुत बोर हो गए होंगे, बहुत लंबा चला, लास्ट फेज सॉफ्टवेयर। आई थिंक समबडी हैड मेंशन दिस, यू हैड मेंशन दैट सॉफ्टवेयर इज गोइंग टू बी द बिगेस्ट डिसरप्टर ऑफ आवर लाइफ। सॉफ्टवेयर विल डिसरप्ट मोस्ट ट्रेडिशनल इंडस्ट्री इन द नेक्स्ट 5 to 10 years। हमने जब शुरुआत की थी सेशन की तो हमने किसकी बात की थी? इंडस्ट्री 4.0।
our journey from Industry 1.0 to Industry 1.40. Let's take a peep into future. अभी अगले 10-15 साल में क्या होने वाला है आपकी लाइफ, which you are going to witness, you cannot avoid this change. क्या होने वाला है? A computer system that Google engineers trained to play the game Go Beat, the world's best human player, Thursday in China. The victory was AlphaGo's second this week over Chinese professional KG, clinching the best of three series at the Future of Go Summit in Wuhan City. Ye Wuhan jo COVID wala city hai, May 25, 2017. वर्चुअल प्लेयर ने वर्ल्ड के बेस्ट प्लेयर को 3 बार हराया. वर्चुअल प्लेयर ए कंप्यूटर सिस्टम दैट यूबर, आप लोग टैक्सी बुलाते होंगे, ओला यूबर. यूबर इज जस्ट ए सॉफ्टवेयर टूल. They don't own any cars and they are now the biggest taxi company in the world. Do you know that Uber doesn't own even a single car? एक भी कार उसकी अपनी नहीं है, ownership नहीं है, but biggest taxi company. Airbnb is now the biggest hotel company in the world, although they don't own any properties. उनका अपना कोई होटल नहीं है, but biggest hotel company world. Autonomous cars. In 2018, the first self-driving cars will appear for the public. It has already happened. अभी ट्रायल में है, ट्रायल फेज में है, but it has happened. Around 2020, the complete industry will start to be disrupted. Remember, think of your parents, think of your grandparents. Everybody owned a car, but you don't want to own a car anymore. You will call a car with your phone. It will show up at your location and drive you to your destination. You will not need to park it. क्योंकि आपकी कार तो है नहीं, तो पार्किंग की कोई दिक्कत नहीं है. You only pay for the driven distance and can be productive while driving. Driving के time पे आप अपना laptop पे काम कर रहे हैं. You are working and you are being driven. The cost of commute will become the next telecom virtually free. That is, abhi data charges kya hai Jio ke? Almost free. Yahi aapka car kya fare bhi ho jayega. Very cheap. Apni car khareed ke rakhne ki kya zarurat hai? Your kids will never get a driver's license and will never own a car. Remember, this is the future that stares at you. It will change the cities because we will need 90-95% less cars for that. We can transform former parking spaces into parks. Save the planet. Green hubs, जो parking है वो सारी आपकी, they can become parks. 1.2 million people die each year in car accidents worldwide. We now have one accident every 60,000 miles, 100,000, 1 lakh kilometers. With autonomous driving, driverless cars. That will drop to one accident in 6 million, 10 million kilometer, 10 million kilometers mein ek accident hoga. That will save a million lives each year. Sochiye, abhi kya hai? Most of the accidents take place due to human error. Driver so gaya, driver ki aankh jhapak gayi. ड्राइवर ने देखा नहीं सामने से, ठीक से समझ नहीं पाया. ओवरकमिंग में एंटिसिपेट नहीं किया, आप हाथ दिखा दिखा के कॉशन देते थे,
आई वॉज ऑब्जर्विंग यू, मोस्ट ऑफ द एक्सीडेंट्स क्या होते हैं कि हम सामने से आने वाली कार की स्पीड को ठीक से नहीं जज करते और टाइम नहीं है फिर भी हम आगे बढ़ जाते हैं. सो ये सब बंद हो जाएगा, ट्रॉमा सेंटर्स बंद हो जाएंगे. हाँ हाँ बिल्कुल आपने सही कहा. आई थिंक दिस आई विल ऐड दिस टू माई नेक्स्ट दिस लाइन फॉर माई नेक्स्ट प्रेजेंटेशन. ये आपने बहुत अच्छी बात कही, आई विल ऐड इट. ट्रॉमा सेंटर बंद होना एक बहुत पॉजिटिव चेंज होगा, वेलकम चेंज होगा, वेलकम चेंज होगा. मोस्ट देखिए अब ये सुनिए आगे क्या होगा. मोस्ट कार कंपनीज विल प्रोबेबली बिकम बैंकरप्ट. General Motors are exiting India. Ford Motors are exiting India. क्यों? बड़ी उम्मीद से आए थे, बहुत पैसा खर्च किया था, बहुत इन्वेस्टमेंट किया था, वापस जा रहे हैं खाली हाथ, कुछ नहीं मिला, झुनझुना. So most car companies will probably become bankrupt. Traditional car companies try the evolutionary approach and just build a better car, while technical companies Tesla, Apple, Google will do the revolutionary approach and build a computer on wheels. What is difference between evolutionary and revolutionary? Jo conventional approach hai wo evolutionary hai, but जो रियल चैलेंजिंग जो अप्रोच है वो है रिवॉल्यूशनरी. तो ये टेस्ला जो इलोन मस्क वगैरह कर रहे हैं वो रिवॉल्यूशनरी अप्रोच उनकी है. उनकी अप्रोच क्या है? बिल्ड ए कंप्यूटर ऑन व्हील्स. दीज ड्राइवरलेस कार्स आर नथिंग बट कंप्यूटर्स ऑन व्हील. कार से ज्यादा कंप्यूटर है उसमें. मेनी इंजीनियर्स फ्रॉम फॉक्सवैगन एंड ऑडी are completely terrified of Tesla. Insurance companies will have massive trouble because without accidents, the insurance will become 100 times cheaper. Insurance कोई लेगा ही नहीं, accident ही नहीं होता. Accident नहीं होता तो insurance क्यों लूँ? Their car insurance business model will disappear. We are staring at the future. Most cars will be made from recycled steel, as a result of which ore companies will go belly up. The large steel sector debt will not be able to be returned to banks. Electric cars, about which I mentioned, the biggest opportunity, the biggest challenge that we are going to face. Electric cars with around 18 moving parts compared to 10,000 for the usual petrol driven variety would accelerate the death of the automobile component industry. Automobile ancillary industry will die. Kyunki electric car mein kya hai? 18 moving parts, jabki conventional car mein 10,000 moving parts. जितनी हमारी एंसिलरी इंडस्ट्रीज हैं वो सब खत्म हो जाएंगी. द डिमाइज ऑफ द ऑटो कंपोनेंट इंडस्ट्री विल अफेक्ट द ग्लोबल एलॉय स्टील सेक्टर इंक्लूडिंग ओर एंड फेरो एलॉयज. ऑयल बेहमोथ्स विल नॉट बी एबल टू रिपे देयर लोन्स इफ ऑयल कंजप्शन डिक्लाइन. एलिमिनेशन अनलाइकली. Electric vehicles will come with an unlimited warranty, which means that after you once buy a vehicle, you would not need to buy another ever. Oil-based economies, Saudi Arabia, Iran, Iraq, Russia, Nigeria, etc., will go into a crisis, which has already happened because of the Russia-Ukraine war. Some of the funding coming out of these countries, read what you will into this, will disappear and the world will become a more peaceful place. Sara manipulation, sari
जो गलत चीजें होती हैं, ब्राइबिंग एंड ऑल, एवरीथिंग विल नॉट बी देयर. कैश रिच ऑटोमोटिव लुब्रिकेट कंपनीज विल डिस्कवर देयर इज नथिंग टू रियली लुब्रिकेट. अभी है ही नहीं कुछ, कोई बिजनेस ही नहीं, बिजनेस खत्म हो गया. 3D printing will even out the wage arbitrage between developed and developing nations. Robotization or artificial intelligence, which is an important part of Industry 4.0, will clean out jobs as it has in the banking sector. Jaisa banking sector mein hua hai, waisa baki industry mein bhi job khatam ho jayenge. जॉब रिटेंशमेंट हो जाएगा, अनएम्प्लॉयमेंट. वेयर बिजनेस हैज ग्रोन दिस अप्रोपोर्शनली फास्टर देन रिक्रूटमेंट, ए नंबर ऑफ स्किल्स विल बिकम ऑब्सोलीट. माइक्रो सर्जिकल फॉर इंस्टेंस, बिकॉज ए रोबो विल डू इट मच बेटर. जैसे मैंने आपसे कहा था कि रोबो की डायग्नोसिस जो है वो ह्यूमन बीइंग की डायग्नोसिस से ज़्यादा एक्यूरेट है. रोबो की सर्जरी भी ह्यूमन डॉक्टर की सर्जरी से ज़्यादा बेटर होगी. तो डॉक्टर की भी नौकरी गई, रोबो सर्जरी करेंगे. रिन्यूएबल एनर्जी विल किक स्टार्ट ए लॉन्ग टर्म कोल डिक्लाइन. वी ऑल आर सीइंग, आई हैव स्पेंट माय लाइफ विद कोल सेक्टर, विद कोल फायर्ड पावर प्लांट्स, एंड नाउ आई सी that coal-fired power plants are on their death knell. Khatam hai, ab unka koi future nahi, because renewable energy is going to take over. Shri Viren Singh ji is working, I am very happy to know that he is working in this area, and he has very good plans for the your campus and other things for setting up demonstration. Some of them have already been set up. Solar. Large coal behemoths employing thousands will file for bankruptcy. Already happening. Is already happening. Banks will become a concept rather than a place. When did you visit a bank last? क्यों बैंक जाना? सारे ट्रांजैक्शन मेरे मोबाइल पे हो रहे हैं. पैसा निकालना एटीएम में हो रहा है, मोबाइल पे मेरे फंड ट्रांसफर कर रहा हूँ. आई एम मेकिंग ऑल पेमेंट्स, आई एम डूइंग ऑनलाइन शॉपिंग, एवरीथिंग आई एम डूइंग. देन केवाईसी भी मेरा मोबाइल से हो जाता है, बैंक जाने की जरूरत ही नहीं है. बैंक भी खत्म हो जाएंगे, शायद एक या दो आदमी बैठे मिलेंगे बैंक में आपको, इतना स्टाफ कम हो जाएगा. The world will move towards deflation arising out of an abundance of money and relatively limited spending. The new retirement age may become 30 years. Frightening. 20 साल में पढ़ाई करके निकले, जॉब लिया और 30 साल में रिटायर हो गए. अभी 60 ईयर्स है नॉर्मल, 58-60. दिस इज द फ्यूचर स्टेयरिंग एट यू माय डियर बॉयज एंड गर्ल्स, दिस इज द फ्यूचर. सो व्हाट डिड आई से, बी रेडी. थैंक यू वेरी मच. एड एनीथिंग दैट आई हैव टॉक्ड अबाउट, you are welcome. Any questions? समझ में नहीं आया, यही है ना, कुछ समझ में नहीं आया, मजा नहीं आया, तो कुछ बोलो, तो कुछ ऐड तो करो. सब सुन रहा है? चलो मुकेश स्टार्ट करो. अगर मोटिवेशन नहीं है तो सर आपने बताया कि स्लो पेस ऑफ चेंज, स्लो चेंज. मोटिवेशन का नहीं है अगर आप पढ़ाई रेगुलर नहीं करते हो. देखो मैं आपको बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूँ. यू हैव कंप्लीटेड योर एमबीए,
यू आर नाउ प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज, आईएएस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, दिल्ली जाके कर रहे हो, कहीं कुछ कर रहे हो, जामिया मिलिया का जो है जो टॉपर लड़की है जो वहाँ जिसने किया था उसी इंस्टीट्यूट में जाके कर रहे हो, तो अगर आप में मोटिवेशन नहीं है, अगर आप डेली बेसिस पे रेगुलर टाइम नहीं दे रहे हो तो कितने अटेम्प्ट में करोगे? फर्स्ट अटेम्प्ट में कर पाओगे? सेकंड में कर पाओगे? आप मेरी बात समझ लो ना, शायद आप सेवेंथ अटेम्प्ट में कर लो, बट योर चेंज ऑफ पेस ऑफ चेंज इज वेरी स्लो। एक भी मिस होता है तो आपका आपका चेंज प्रोसेस विल बी डिसरप्टेड। भी इसीलिए आप इंश्योर करो कि हर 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 एलिमेंट, आप कोई डिश बना रहे हो किचन में, आपकी मम्मी कोई डिश बना रही है, सॉल्ट नहीं है, बनेगी डिश? बन तो जाएगी लेकिन खाओगे मजा आएगा? तो इंश्योर करो कि भाई सॉल्ट होना चाहिए, चेक करो कि भाई हर चीज है कि नहीं मेरे पास, आप अपने केस में चेक करो। अब आपको मान लो आईएएस की तैयारी करनी है, लेक्चर नोट्स होना चाहिए, रीडिंग मटेरियल होना चाहिए, टाइम होना चाहिए, आपकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए। अगर मान लो आप बीमार हो गए तो आप क्या पढ़ाई करोगे, कैसे एग्जाम दोगे? तो ये हर हर इंग्रेडिएंट होना चाहिए पहली बात तो, और राइट प्रोपोर्शन में होना चाहिए। अगर बहुत ज्यादा पढ़ाई कर दोगे, अगर बहुत ज्यादा पढ़ाई कर दोगे तो मालूम है क्या होगा कि जिस दिन एग्जामिनेशन देने जाओगे उस दिन वहां शायद आपको चक्कर आ जाएगा और आपको हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा, एग्जाम छूट जाए। राइट प्रोपोर्शन तो यह है कि आपको अपना एक स्टैंडर्ड बनाना है कि मुझे रोज 6 घंटे पढ़ना है, 6 घंटे की पढ़ाई मुझे रोज करनी है, एक दिन मान लो 4 घंटे हो गए तो अगले दिन 8 घंटे करो। एक दिन कुछ आपको इमरजेंसी आ गई, कोई प्रॉब्लम आ गई, नहीं पढ़ पाए, अगले थोड़ा पढ़ाओ, कंपनसेट करो। विजन अपना एग्जांपल लो, आपका विजन क्या है लाइफ में, क्या बनना है आपको? सक्सेसफुल मैनेजर बनना है, तो सक्सेसफुल मैनेजर बनने के लिए पहले तो आपको एक कोई जॉब चाहिए अच्छी अच्छी कंपनी में, जॉब चाहिए, और उसमें फिर आपको परफॉर्म करना पड़ेगा अपने कैपेबिलिटी के हिसाब से, और वहाँ आपको अपनी एक सक्सेसफुल जर्नी अपनी स्टार्ट करनी चाहिए। तभी आप शायद आपने जो एंट्री लेवल पे ज्वाइन किया और रिटायर आप होंगे सीईओ के लेवल, और मान लो आपने बीच में बंगलिंग कर दी, गड़बड़ कर दिया, रिश्वत ले ली, कुछ हेरा फेरी कर दी, फिर क्या होगा, तिहाड़ जेल, सब खत्म हो जाएगा। यही आपकी जर्नी कैसी होनी चाहिए ये कौन बताएगा, ये तो आप ही बताओगे कि आपको अपने को प्रिकॉशन में रखना पड़ेगा, गलत काम नहीं करना है, मैं कुछ भी हो जाए लेकिन गलत काम नहीं करूँगा, मेरे हाथों से मेरे साइन से कोई गलत काम नहीं होगा, कोई प्रेशर में नहीं आऊँगा, माफिया का प्रेशर आपके ऊपर आ सकता है, ये आप समझते हो जितने लोग हमारे मैनेजर्स हैं कितना प्रेशर उन पर आता है, आपका सबॉर्डिनेट है उसको प्रमोशन। यहाँ पे जापान में लोग मोटिवेटेड होते हैं, सेल्फ ड्रिवन होते हैं, यूएस में है एक ऑनेस्टी है, ये है जो हमारे यहाँ जो इंडियन कल्चर में जो मैं देख रहा हूँ ट्रेंड, एक ईगो है, ई जी ओ, बिल्कुल बिल्कुल सही कहा, उसका अपन ने बात जिक्र नहीं किया, मैंने जानबूझ के उसको थोड़ा बाहर रखा। अच्छा जी, कि वो फिर पूरा एक ऐसे डायमेंशन में चला जाता है जिसमें टाइम बहुत चाहिए। अच्छा जी, क्योंकि मैंने उसको थोड़ा अवॉइड किया, तो उसको अपन अभी अभी इसमें बहुत सी चीज़ें बताई जा सकती हैं, जैसे मैंने इनको हिंट कुछ दिया है कि आप सक्सेसफुल मैनेजर होने से
आप पे किस तरह के प्रेशर आ सकते हैं कि कोई आदमी आपको रिवॉल्वर भी रख सकता है कि साइन करो ऑर्डर पर as a leader the challenge तो we are facing. हाँ तो आपको अभी वो अभी जो ईगो कंपोनेंट जो आ जाता है अभी ईगो कंपोनेंट भी आता है और एक सुपीरियरिटी जी कॉम्प्लेक्स आता है वो भी ईगो से आता है. अच्छा सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स की वजह से ही हम गिरते हैं मौके पर जी क्योंकि मैं समझता हूँ कि मुझे तो सब आता है तो मुझे सीखने की ज़रूरत नहीं है. नई टेक्नोलॉजी आ रही है मैं समझता हूँ मुझे तो मालूम है नहीं है. मोबाइल में बहुत से ऐसे फंक्शन हैं जो मुझे आज नहीं मालूम है. मेरे बेटे को मालूम है कहता पापा ऐसे कर लो मैं कहा मुझे तो आता ही नहीं है सब करना. लेकिन एक लिमिट होती है किसी को. अभी हम लोग जो है अपना मैं जो अपना एग्जाम्पल दे रहा हूँ जो मैनेजेबल लेवल पे हम जो करना चाहते हैं वो हम कर लेते हैं. लेकिन आपके पास ये ऑप्शन नहीं है. आपको सिर्फ सर्वाइव नहीं करना है आपको एक्सेल करना है. यू हैव टू बी द बेस्ट. पीवी सिंधु को सिर्फ मैच नहीं खेलना है उसको ओलंपिक में मेडल लाना है. खाली खेलना नहीं है ओलंपिक का मेडल लेके आना है. तो आपको भी बेस्ट होना है. यू हैव टू बी द बेस्ट. सिर्फ मैनेज करना सिर्फ सर्वाइव करना ये कोई ऑप्शन आपके लिए नहीं है. तो जो भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं थॉरली पढ़िए. बी ए मास्टर ऑफ दैट टॉपिक फिर आप आईएएस क्रैक करेंगे. मास्टर होइए उसमें आपको सब पता होना चाहिए. अभी मैंने सेकेंड वर्ल्ड वार की चर्चा की किसी के फेस पे कोई रिएक्शन नहीं आया क्योंकि आप लोगों ने नहीं पढ़ा है. मैंने पता नहीं कितनी स्टडी की है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में. हिटलर क्यों हारा हिटलर ने क्या गलती की हिटलर ने स्टडी हिस्ट्री. माय डियर स्टूडेंट्स यू आर स्टूडेंट्स ऑफ मैनेजमेंट यू मे नॉट बी स्टूडेंट ऑफ आर्ट्स. स्टडी हिस्ट्री. हिस्ट्री कैन नॉट बी चेंज्ड. Can we change history? History cannot be changed, but we can become wiser by studying history, because most often history repeats itself. What was the biggest mistake that Adolf Hitler make? Adolf Hitler makes biggest mistake that in 1942 he attacked Soviet Russia. And do you know, does any one of you know that 100 years prior to that, in 1842, Napoleon Bonaparte of France had also attacked Russia and was beaten by them. Do you know it? Second World War के 100 साल पहले नेपोलियन बोनापार्ट जो फ्रांस का बहुत बड़ा सम्राट था कॉन्करर था उसने रशिया पे अटैक किया और पूरी तरह से हार के भागा वापस जान बचा के भागा. Adolf Hitler did not take lesson from history and committed the same mistake 100 years later. Had Adolf Hitler not attacked Russia in winters of 1942, the world history would have been different. He would have never been defeated. इतिहास कुछ और होता. इसलिए मैं आप लोगों से कहता हूँ, study history. You can become much wiser if you study history. You can learn from history. IAS में इतना जोर क्यों होता है? Current affairs, general knowledge का paper क्यों इतना important होता है आपकी success के लिए? क्योंकि you are supposed to know those. It is a district magistrate. If he doesn't know the history of his district, he can never be successful there. He will be a flop. Then my advice to you, time निकालो, invite
We all have become addicts of mobile. Mobile से थोड़ा de-addict.